All of you, can you hear me? चलो let's start with today's current affairs sessions and all the topics which I'll be taking up will be largely conceptual. The topics which are facts or facts based, I'll not be discussing, but the notes of those topics you will be getting, once in 2 months. So altogether, for current affairs compilation, you will be getting the booklet once in 2 months, which will cover larger part of current affairs, not only from economics but other subjects also. So as I can say today, that certain part is being taken by different faculty members. For polity, I think so that Praveen sir is taking. For other parts, some other teachers are taking. But as far as Indian and global economy or international relations are concerned, so larger part I'll be taking, but then that also I'll not be wasting any time, stating the facts. Whichever topic I'll be taking up, largely I know that those topics are conceptual based. And as a student, you need to understand the concepts of those particular topics. Second important point is that all those topics you will be maintaining for current affairs, you will be maintaining again a separate notebook for economics. And whichever data I'll be stating in the classroom, you need to write those data, and those data can be used while practicing answers. So as some of you must have been attending my sessions from last year also you have attended, therein I used to give you certain questions for practice also. So whatever data pertaining to a particular issue which I'll be sharing with you, which I'll be dictating you, these data you need to keep with you, and you need to use it, apply it in writing answers. That's what you can score good marks. And that's what is the gap which I find, in many of the students when they write answers for GS paper 3. So what you need to do, you need not to refer anything as far as this particular subject is concerned. And whatever the different data, different facts, different figures which I'll be quoting to you, you please write in your notebook. And I'll tell you also when and where to use those data. Understood? So it's simply like ki main khana sab kuch aapko rakh raha hu, simply main bol bhi raha hu ki tum kaise khaoge to achhi tarah se digestion hoga. Understood? So each and everything has been taken care of. Phir se main bol raha hu, economics ke jitne fact based current affairs honge, aapko concept to uske main class mein padhaya hai, jinko ab jo pehle pad chuke hain unko bhi padhaya hai. तो अब क्या है कि उनकी जो फैक्ट्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, जैसे मान लीजिए कोई गवर्नमेंट की स्कीम है, गवर्नमेंट की स्कीम के प्रोविजंस मुझे बताने की जरूरत नहीं है करेंट अफेयर्स में. देयर आई मे नॉट ऐड दैट मच वैल्यू टू यू. बट अगर मान लीजिए कि कोई ऐसी गवर्नमेंट के पॉलिसीज है विच इज इन कॉन्ट्रोवर्सी, या कुछ गवर्नमेंट के ऐसे स्टेप्स हैं जो कि उसके रैशनल बहुत ज्यादा इकोनॉमिक इंटरेस्ट में नहीं है, वहां पर आई विल बी इंटरवीनिंग एंड आई विल बी डिस्कसिंग विद यू कि किस हद तक हम उसके बारे में कैसा सोचेंगे. अंडरस्टूड? सो ऑल ऑफ यू हेंस फोर्थ यू नीड टू कीप इन माइंड दैट वी विल बी मीटिंग ऑन फोर्टनाइटली बेसिस. आज 13th है, तो फिर हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट, अंडरस्टूड, फोर्टनाइटली बेसिस पर मिलेंगे. एंड दैट विल ऑन ए सीरियस नोट विल गो ऑन जब तक तुम लोग साथ. तो विद दिस I'll be starting. और जो भी तुमको डेटा, जो भी फैक्ट्स फिगर्स मैं पढ़ा रहा हूँ, ये कॉपी पेस्ट नहीं है. अंडरस्टूड? ये कहीं से इंडियन एक्सप्रेस, और तुम लोग जानते हो
कि ये कहीं से नहीं लिया गया है, दोज डेटा हैज बीन टेकन फ्रॉम गवर्नमेंट सोर्सेस, और उस डेटा के बेसिस पर कुछ एनालिसिस उनका है और कुछ एनालिसिस अपना है, जहां पर मैं चाहता हूं कि जो आपका आंसर्स हो, जो आप लिखें, थोड़ा सा अलग हो एज कंपेयर टू अदर स्टूडेंट्स जो हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस रेफर करते हैं, तो थोड़ा सा आप अलग हो. अंडरस्टूड, यू नीड टू हैव अ डिफरेंट माइंडसेट इन आंसरिंग अ पर्टिकुलर क्वेश्चन, क्योंकि लार्जर क्या होता है कि सारे स्टूडेंट्स वही इंडियन एक्सप्रेस हिंदू पढ़ेंगे, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि उनका जो एनालिटिकल बेंट ऑफ माइंड होगा, एटलीस्ट इन माई सब्जेक्ट, एक सिमिलैरिटी होगी. मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा आप लोग इन एडिशन कुछ अलग दो. अंडरस्टूड, सो ऑल दीज डिस्कशंस आई विल बी टेकिंग फॉरवर्ड. एक एक टॉपिक लेंगे. इट डज नॉट मैटर कि 2 घंटे में हम लोग एक ही टॉपिक डिस्कस करते हैं. एंड नाउ हेंसफोर्थ जो जो मेरा डिस्कशन होगा, एक बार मैंने डिस्कस कर दिया तो पे अटेंशन, आई कैन आस्क एनीवन टू कम एंड एक्सप्लेन. तो तुम फिजिकली मेंटली यहीं पर है. अब बात करते हैं, पहला डिस्कशन लेते हैं कि गवर्नमेंट ने अभी बोला कि लाइसेंसिंग द इंपोर्ट्स ऑफ लैपटॉप्स, पीसीज, टैबलेट्स, इसकी रैशनल क्या है. आप सोचते होंगे ना, न्यूज़पेपर में आपने पढ़ा होगा ना कि गवर्नमेंट जो इन चीजों की, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सेमीकंडक्टर डिवाइसेस है, ऑल ऑफ यू पे अटेंशन, कहां देख रहे हो तुम लोग, इस तरह से क्लास में बैठते थे ना, एकदम वैसे ही, एकदम 100% यहां पर फोकस होना चाहिए. And I can't, if I'll find anyone, girls or boys, moving, थोड़ा सा भी इधर डाइवर्ट हुए तो तुम समझ लेना. प्लीज बी 100% फोकस. तो हम लोग डिस्कस करते हैं कि लाइसेंसिंग द इम्पोर्ट्स ऑफ लैपटॉप, पीसीज, टैबलेट्स, इसके रैशनल क्या है. और डिफरेंट हम क्या करते हैं, फ्रेमवर्क तैयार करते हैं कि भाई क्या लाइसेंसिंग इसका होना चाहिए वैसे टाइम में जहां पर The world is looking towards India as a major important investment destination. पहला, इस तरह के अगर decisions कोई government लेती है licensing का, तो भाई इसके licensing का decisions अगर government लेती है तो ऐसा क्यों लेती है, क्या reason हो सकते हैं, इसका इंपैक्ट इंटरनेशनल ट्रेड पर क्या होगा, और हमारी जैसी कंट्री के लिए जहां पर व्हेन द वर्ल्ड इज लुकिंग इंडिया एज चाइना प्लस वन, तो ऐसी टाइम में जहां पर वर्ल्ड इंडिया को क्या कंसीडर कर रहा है, चाइना प्लस वन, तो हम अगर इस तरह के मेजर्स लेंगे तो हमारे इकोनॉमी के ऊपर इसका इंपैक्ट कितना पॉजिटिव होगा और कितना नेगेटिव होगा. तो पहला हम लोग देखते हैं कि एक चीज समझो कि इंडिया आज डिफरेंट कंट्री से बायलेटरल एग्रीमेंट एंड मल्टीलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट्स एंड अरेंजमेंट्स कर रही है, और जितनी भी ट्रेड है इंडिया की डिफरेंट कंट्री से, आई मीन वन और द अदर आप देखेंगे, तो वी आर ट्राइंग टू इंटीग्रेट डीपर विथ रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. एक तरफ जहां पर हम ऐसा कह रहे हैं कि इंडिया रूपी एज ए करेंसी टू इंक्रीज इट्स एक्सेप्टेबिलिटी इन अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड ऑल्सो, और दूसरी तरफ अगर हम ऐसा डिसीजन लें कि भाई जो बाहर से इंपोर्ट्स आए, इस तरह के इंपोर्ट्स, उस पर हम लाइसेंस लगाएं, तो लाइसेंसिंग का मतलब हुआ कि एनी वे वी आर ट्राइंग टू रेस्ट्रिक्ट इंपोर्ट्स ऑफ सच प्रोडक्ट्स फ्रॉम आउटसाइड. तो इसका मतलब जो फ्री फ्लो ऑफ ट्रेड था, जो फ्री फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज था, जो इस तरह के गुड्स एंड सर्विसेज था, उसके फ्री फ्लो पर हमने कहीं ना कहीं रेस्ट्रिक्शंस की हम लोग बात कर रहे हैं. और वैसे टाइम में जहां पर दूसरी तरफ हम क्या कर रहे हैं कि इंडियन रूपी should be accepted all over the world, और मैंने आप लोग ने भी पढ़ा होगा कि आज more than 22 countries are willing or are on different layers wherein they are willing to trade and do their payment in Indian rupee.
तो बताइए, जब एक तरफ इतना कनेक्शंस की बात कर रहे हैं, एक तरफ इतना इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ इस तरह से मेजर्स लेंगे, तो डोंट यू थिंक दैट विल क्रिएट सम सॉर्ट ऑफ मिक्स्ड रिस्पॉन्स? और कहीं ना कहीं इस तरह के मेजर्स कितने भी हमारी इकोनॉमिक इंटरेस्ट में हो, बट इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को ये पॉजिटिव सिग्नल नहीं देगा। 1991 की लिबरलाइजेशन के बाद हमने अपनी इकोनॉमी को लाइसेंस राज से हटाकर एक लिबरलाइज्ड रेजिम के लिबरलाइज्ड रेजिम हमने बनाने की कोशिश की है, जहां पर पहले हमने प्रोडक्ट मार्केट को ओपन किया और स्लोली ग्रेजुअली हम कैपिटल मार्केट को ओपन कर रहे हैं, और धीरे धीरे हम कहीं नहीं फैक्टर मार्केट को भी हम क्या कर रहे हैं, लिबरलाइज कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? प्रोडक्ट मार्केट को लिबरल करना, फैक्टर मार्केट को लिबरल करना, कैपिटल मार्केट को लिबरल करना मतलब क्या हुआ? प्रोडक्ट मार्केट का लिबरल करने का मतलब हुआ कि जो भी प्रोडक्ट्स हैं, जो भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं, नॉट ओनली इंडियन इन्वेस्टर्स बट फॉरेन इन्वेस्टर्स कैन ऑल्सो इन्वेस्ट, मैन्युफैक्चर एंड सेल इन द इंडियन मार्केट। दूसरा, कैपिटल मार्केट लिबरलाइजेशन का मतलब क्या हुआ कि पहले कैपिटल मार्केट बहुत अच्छी तरह से लिबरल नहीं था, हमारा रेस्ट्रिक्शंस थे कि कौन फॉरेन इन्वेस्टर हमारे कैपिटल मार्केट में इन्वेस्ट करेगा या नहीं करेगा, बहुत तरह के रिस्ट्रिक्शंस थे हमारे कैपिटल मार्केट में। बट स्लोली ग्रेजुअली हमने अपने कैपिटल मार्केट को भी लिबरलाइज किया। हाँ, ये जरूर ये सही है कि जितना प्रोडक्ट मार्केट लिबरलाइज है, उतना हमारा कैपिटल मार्केट लिबरलाइज नहीं है। लिबरलाइज का मतलब क्या हुआ कि रूल्स एंड रेगुलेशंस हैव बिकम इजी फॉर इंडियंस एज वेल एज फॉरेन प्लेयर्स। थर्ड जो मैं बात कर रहा था, थर्ड मैं बात कर रहा था किसकी भाई? फैक्टर मार्केट की। तो फैक्टर में कौन आएगा? एक तो कैपिटल है, फैक्टर में लेबर मार्केट, फैक्टर में क्या आएगा? लेबर मार्केट भी ना होगा तो ये लेबर मार्केट लिबरलाइज नहीं है। देयर आर लॉट मेनी रूल्स एंड रेगुलेशंस। लेबर हमारे कंट्री में एक स्टेट सब्जेक्ट होता है, और इसलिए क्या है कि स्टेट सब्जेक्ट है, टोटल सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है, तो सिंपल सी बात है, हर एक स्टेट के अपने अपने लॉज होते हैं, और दैट्स वाई आज के कॉन्टेक्स्ट में हमारा फैक्टर मार्केट भी उतना लिबरल नहीं है। अगर हम इकोनॉमी को पूरी तरह लिबरलाइज करना चाहते हैं, ओपन करना चाहते हैं, तो सिर्फ प्रोडक्ट मार्केट को ओपन करने से हमारी इकोनॉमी लिबरल नहीं होगी। हमारी जो इकोनॉमी लिबरल होगी कब? जब एक साथ आप प्रोडक्ट मार्केट को ही लिबरल नहीं किए, आप फैक्टर मार्केट को भी लिबरल किए और कैपिटल मार्केट को भी लिबरल किए, तभी तो एक इकोनॉमी की ग्रोथ में ये तीनों कंपोनेंट जो मैंने बोला कंट्रीब्यूशन करती है कि नहीं। तो आप बताइए, सिर्फ आपने प्रोडक्ट मार्केट को ही लिबरल किया, फैक्टर मार्केट को लिबरल नहीं किया, बनाना सारी कंपनी बनाना चाह रही है बट नो वन इज विलिंग टू इन्वेस्ट, क्योंकि वो डर रही है ना कि आपके यहाँ जो लेबर लॉज है ना, बहुत स्ट्रिंजेंट है। ठीक है, लेबर लॉ भी ठीक हो गया, अब दूसरा क्या डर रहा है वही कि जो आपके यहाँ कैपिटल जनरेशन प्रोसेस है ना, वो बहुत ज्यादा क्या है, कॉम्प्लेक्स है। इसका मतलब क्या हुआ कि इंडियन इकोनॉमी दो 1991 में हमने लिबरलाइज की, बट देन हमने प्रोडक्ट मार्केट को कंपेरेटिवली बहुत ज्यादा लिबरलाइज किया, और वही जो फैक्टर मार्केट था या हमारा कैपिटल मार्केट था, हमने उसको उस एक्सटेंड तक लिबरल नहीं किया। तो अब बताइए कि इस लिबरलाइजेशन के दौर में, जहां पर 1991 से वर्ल्ड जो हमें देख रहा था कि भाई वी आर गोइंग अवे फ्रॉम लाइसेंस राज सिस्टम, इंस्पेक्टर राज सिस्टम जो पहले था उससे हम थोड़ा दूर जा रहे हैं, अब वर्ल्ड इस तरह से हमें देख रहा है, वर्ल्ड हमें एक डिफरेंट इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन की तरह देख रहा है, वर्ल्ड हमें देख रहा है कि चाइना की ओपेकनेस से, चाइना की जो कंजर्वेटिव पॉलिसीज है उसका ऑल्टरनेटिव आज वर्ल्ड में दिख रहा है तो वो इंडिया ही है। ऐसे कंडीशन में अगर हम इंडिया, हमारी जो गवर्नमेंट है, ऐसी पॉलिसी लाए जो कि क्या करे, इंपोर्ट्स को कर्ब करे, एंड दैट टू लैपटॉप्स, पीसीज, टैबलेट्स, तो कहीं ना कहीं इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स
के सामने जो हमारा इमेज था एज इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन, दैट मे टर्न इनटू नेगेटिव। दूसरा सबसे बड़ी बात, एक जियोपॉलिटिक्स की बात क्या देखने यहां पर इंपॉर्टेंट देखने लायक है, और वो इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए, दो एशियन कंट्रीज जो जापान है, साउथ कोरिया है, हम इन्हीं दोनों कंट्री से क्या करते हैं, इन दोनों कंट्री से भी बहुत ज्यादा इस तरह की कमोडिटीज को क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। और इन दोनों कंट्री से जो हमारा है ना फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स है, क्या है, फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स। अब बताइए, ये हमारे इंटरनेशनल लेवल पर, वर्ल्ड लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर, ये जो दोनों कंट्री हैं हमारे स्ट्रैटेजिक पार्टनर भी हैं, नॉट ओनली इकोनॉमिक पार्टनर, बट ये हमारे कंट्री के लिए क्या है, स्ट्रैटेजिक पार्टनर हैं। अब ऐसे टाइम में इनके साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हमने किया है, और फिर हम इन तरह की कॉमोडिटीज पर अगर हम लाइसेंस लगाते हैं, लाइसेंसिंग करने का मतलब इनडायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, कर्ब कर रहे हैं, समझ में आ रहा, इंपोर्ट्स को रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दिस विल नॉट बी इजिली डाइजेस्टेबल बाई दीज टू कंट्रीज ऑल्सो। इज इट फाइन, इतना समझ में आया आप लोगों को, ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड। अब देखिए सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आई टॉक यू समथिंग अबाउट चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी। ये जो चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी है ना, याद रखना, ये इकोनॉमिक्स में तो मैं तुमको बता रहा हूं, बट इसके जो इम्प्लीकेशंस हैं पॉलिटिकल भी हैं, स्ट्रैटेजिक भी हैं, और इकोनॉमिकल भी। वर्ल्ड फॉर द लास्ट 30 to 40 years has considered China as one of the important investment destination. Most of the companies, largely US-based companies, US के होते हुए भी उन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट कहां किया, चाइना में किया। और जो यूएस कंपनी चाइना में ही गुड्स बनाई, बट उस गुड्स को कंज्यूम करने वाला कौन है, यूएस मार्केट है। सी द इंटरनेशनल ट्रेड, सी द ग्लोबल ग्लोबल ट्रेड, सी दिस, आई मीन अ डिफरेंट इनसाइड एस्पेक्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन। यूएस कंपनीज सेटअप देयर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट यूनिट इन चाइना, प्रोड्यूस्ड इन चाइना, टू बी कंज्यूम बाई यूएसए। का मतलब क्या हुआ, चाइना बिकम मैन्युफैक्चरिंग हैव और नॉट, इस मैन्युफैक्चरिंग से किसको ज्यादा फायदा होगा, चाइना को फायदा होगा कि यूएसए को फायदा होगा, चाइना को। इसकी मैन्युफैक्चरिंग से दैट विल बी कंट्रीब्यूटिंग टुवर्ड्स जीडीपी ऑफ द चाइना और नॉट, इकोनॉमिक ग्रोथ चाइना का होगा कि नहीं, लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट कैपिटल जनरेशन विल फर्दर ग्रो इन चाइना और नॉट, चाइना में ज्यादा प्रोडक्शन होगा तो ऑल टुगेदर अगर एक्सपोर्ट कर पा रहा है चाइना, तो ऑल फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग के टर्म्स में विच कंट्री विल बी बेनिफिटेड, चाइना। यूएसए जो इंपोर्टिंग कंट्री था, एक कंजम्पशन बेस्ड कंट्री बनकर रह गया। इसका मतलब यही हुआ कि आप प्रोड्यूसर हो, मैं कंज्यूमर हूं, मैं पे करते जा रहा हूं, उधार पे करूं चाहे कैसे भी पे करूं, मैं पे करते जा रहा हूं, कंज्यूम करते जा रहा हूं, समझ में आ रहा। और आप क्या हो रहे हो, ऑल टुगेदर यू आर इंक्रीजिंग योर सोर्स ऑफ इनकम, तो आप क्या होते गए, आप रीच होते गए। मैंने कभी ये बात पर ध्यान ही नहीं दिया, प्रोडक्शन पर हमने ध्यान ही नहीं दिया। क्यों जानते हैं, चाइना यूएसए की स्ट्रेटजी, यूएसए भी क्या करता था, क्यों आपको बॉन्ड इशू कर देगा, मान लो एक कागज का टुकड़ा है और मैं
यूएस गवर्नमेंट, यूएस की ट्रेजरी उस पर साइन करके दे दिया चाइना को कि लो $1 बिलियन। चाइना खुश, $1 बिलियन का उसके पास ट्रेजरी बिल, वहां की ट्रेजरी बिल आ गया। कहाँ का? चाइना का, यूएसए का। और तुम, मैं तुम्हारा गुड्स कंज्यूम कर रहा हूं, मैं तुम्हारा गुड्स कंज्यूम कर रहा हूं, तुम भी खुश हो और मैं क्या खुश हूं, उधारी तो ले रहा हूं ना। कल जाकर उस बॉन्ड को अगर मैं क्या करूंगा, रिकॉग्नाइज नहीं किया, तो तुम उस बॉन्ड का क्या करोगे? इसका मतलब तुम सोच रहे थे कि यू वर थिंकिंग कि यूएस इकोनॉमी तो मेरे कंट्रोल में है, उसका इतना बॉन्ड मेरे पास पड़ा है, मेरी इकोनॉमी इतनी ग्रोथ हुई है। मैं क्या सोच रहा था, कागज का टुकड़ा ही तो दिया है, क्या करोगे? मैं उसको क्या करूंगा, रिकॉग्नाइज नहीं करूं, तो तुम क्या करोगे उस टुकड़े? आई मीन ये जो हाइड एंड सीक जो था ना दोनों कंट्री के बीच में 15-20 साल तक चला। तुम उधार देते जाओ, मैं कंज्यूम करते जाऊं, समझ में आ रहा? नाउ सी, यहां पर चाइना के पास नो डाउट आज $1 ट्रिलियन रिजर्व्स है। आप मान लो कि कल जाकर यूएस ने अपनी बॉन्ड को रिकॉग्नाइज नहीं किया और डिफॉल्ट कर दिया, चाइना का क्या होगा और यूएसए का क्या होगा? इट्स सिंपली लाइक आप कभी देखोगे कि दो मंकीज हैं और एक डाल है, दोनों उस डाल को बैलेंस किए हुए हैं अभी, और बगल में क्या है, एक नदी है, थोड़ा सा बैलेंस गड़बड़ाया दोनों का तो एक ही नहीं गिरेगा, उसमें एक का भी बैलेंस खराब हुआ तो दोनों नदी में गिरेंगे। दैट्स व्हाट इज द सेम सिचुएशन विद चाइना एंड यूएसए। ये बहुत दिनों तक चला और आज भी यही कंडीशन है कि बोथ आर वेटिंग एंड वॉचिंग कि तुम मेरी मुट्ठी में, वो बोलता है कि तुम मेरी मुट्ठी में। बट देन इससे सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ चाइना को कि इट इमर्ज्ड इनटू ए वेरी स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी। क्यों? क्योंकि ठीक है तुम डिफॉल्ट कर दोगे, बट देन जो ओवरऑल मेरा मैन्युफैक्चरिंग था उसकी वजह से मेरा जीडीपी ग्रोथ बहुत ज्यादा हुआ, और जीडीपी ग्रोथ हुआ तो ऑटोमेटिकली जो डोमेस्टिक इकोनॉमिक वेरिएबल्स थे ये क्या हुए, बहुत ज्यादा मेरे स्ट्रांग हुए, अच्छे हुए। तो इसका कहीं ना कहीं इम्पैक्ट इन टर्म्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, इन टर्म्स ऑफ सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, कहीं ना कहीं चाइना में आज देखने को मिलता है। एंड चाइना हैज मूव्ड मच अहेड एज कंपेयर टू यूएसए इन सम ऑफ द एरियाज। बट देन ड्यूरिंग पैंडेमिक जो चाइना के अगेंस्ट में जो इंटरनेशनल प्रेशर क्रिएट हुआ, नंबर वन, और दूसरा चाइना की जो डेट ट्रैप पॉलिसी थी जहां पर किसी कंट्री में इकोनॉमिक स्ट्रांग होल्ड बनाना और उसकी एसेट्स को क्या करना, उसकी एसेट्स पर अपना कंट्रोल कर लेना, ये कहीं ना कहीं इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स स्टार्टेड कंसीडरिंग टू बी वेरी वेरी नेगेटिव, वेरी वेरी कंजर्वेटिव, और ये कहीं ना कहीं इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को, कंट्रीज को चाइना की ये डेट ट्रैप पॉलिसी कहीं ना कहीं समझ में आई। पैंडेमिक के कॉन्टेक्स्ट में भी जिस तरह से जो चाइना की पॉलिसी थी, द इंटरनेशनल कम्युनिटी क्वेश्चन दैट, ऑल ऑफ यू सिट स्ट्रेट, जो लोग सो रहे हो मैं आऊंगा तो तुम समझ लेना तुम्हारी खैर नहीं, जिंदगी में कभी नहीं सोओगे। क्यों खाना खाया इतना?
तो जब हम चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी की बात कर रहे हैं, तो मैंने दो बात आपको बोला, एक चाइना की डेब्ट ट्रैप पॉलिसी नंबर वन, नंबर टू कोविड-19 के दौरान इंटरनेशनल कम्युनिटी स्टार्टेड क्वेश्चनिंग चाइनीज पॉलिसी, और ये पर भी इसका क्या हुआ, इंपैक्ट हुआ। चाइना ने जो ओवरऑल इन्वेस्टमेंट बाहर किया हुआ है, जैसे उसकी बॉर्डर रोड इनिशिएटिव जो उसने शुरू किया, एंटरिंग डायरेक्टली इनटू यूरोप एंड अदर कंट्रीज, वो बहुत सारे कंट्रीज को अब लगने लगा कि चाइना इससे क्या कर रहा है ना, कि इकोनॉमिकली उनको क्या करना चाह रहा है, कि कॉर्डन करना चाह रहा है, इकोनॉमिकली ट्रैप करना चाह रहा है। एंड मोस्ट ऑफ द कंट्री स्टार्टेड रियलाइजिंग कि फाइनल मोटिव, इंटेंट, इंटेंशन चाइना की क्या है। रिसेंटली आप लोग ने पढ़ा भी होगा कि इटली जो पहली तब कब तक सपोर्ट करता था चाइना की इस इनिशिएटिव को, आज इसके अगेंस्ट में वो बातें करने लगा, क्योंकि समवेयर और अदर कंट्री सच एज इटली मस्ट हैव अंडरस्टूड कि ये जो चाइना की जो पॉलिसी है ना, इट इज टू ट्रैप ए पर्टिकुलर कंट्री एंड इट्स एसेट्स इकोनॉमिकली। तो ये जो पॉलिसी थी, ये सब जो सारी चाइना की पॉलिसी थी, इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स इसको कहीं ना कहीं, आई मीन, बहुत ज्यादा पॉजिटिवली, बहुत ज्यादा उनको पॉजिटिव नहीं लगा। और आए दिनों जो जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप में चेंजेस जो आपने देखा, जहां पर यूएसए बिल्कुल, आई मीन, स्टार्टेड काउंटरिंग चाइना, जहां पर ताइवान का इश्यू हो या रशिया यूक्रेन का इशू हो, इससे भी कहीं ना कहीं जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स थे, उनको उनका जो चाइना के अगेंस्ट जो नैरेटिव था, वो बिल्कुल अब क्या हुआ, क्लियर हो गया। फिर से मैं बता रहा हूं, नंबर वन डेट ट्रैप पॉलिसी ऑफ द चाइना, नंबर टू जो कोविड-19 में चाइना की पॉलिसी थी, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इसको क्वेश्चन करना शुरू किया, फिर नंबर थ्री मैंने आपको क्या बताया कि चेंजिंग जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप में यूएसए ने काउंटर करना शुरू किया चाइना को, चाहे वो ताइवान का इश्यू हो या फिर रशिया यूक्रेन वॉर का इश्यू हो। और ये सब सारी चीजें क्या हुआ कि आई मीन इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स डिड नॉट टेक इट पॉजिटिवली। अब इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स स्टार्टेड थिंकिंग ऑफ कि भाई कौन ऐसा कंट्री है विच कैन गिव एन ऑल्टरनेटिव टू द चाइनीज इन्वेस्टमेंट, एंड दैट्स व्हाट इंडिया इमर्ज्ड एज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट, आई मीन, कंट्री एक्टिंग एज चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी। इसका मतलब आज कंपनीज, इन्वेस्टर्स आर नॉट डायरेक्टली, आई मीन, विड्रॉइंग फ्रॉम चाइना, बट वाइल बींग इन्वेस्टेड इन चाइना दे आर लुकिंग फॉर वन ऑल्टरनेटिव इन एनी अदर कंट्री, आई मीन, वेयर इन दे कैन थिंक ऑफ, आई मीन, पॉजिटिव इन्वेस्टमेंट, पॉजिटिव रिटर्न। और रीजन आप बताइए कि आज कंपनीज लाइक टेस्ला हैव अग्री टू इन्वेस्ट इन इंडिया, अग्री टू मैन्युफैक्चर इन इंडिया, जो कल तक ही वॉज द कंपनी वॉज रिलक्टेंट, इट वॉज सिंपली बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट, आई मीन, दे आर नॉट हैप्पी विद द पॉलिसीज जो बीजिंग अभी बीजिंग ने फॉर्मुलेट किया है, और जो एग्जिस्टिंग पॉलिसीज है बीजिंग की। इसीलिए जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं, आई मीन, वो इंडिया को कैसे देख रहे हैं, चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी। चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी लार्जली क्या करता है कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं, उनके इन्वेस्टमेंट को एक डाइवर्सिफिकेशन देता है। और इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट में डाइवर्सिफिकेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप बताइए, आई ऑलवेज टेल यू ऑल कि डोंट पार्क ऑल योर एग्स इन द सेम बास्केट। तो एज ए कंपनी अगर सारा का सारा इन्वेस्टमेंट चाइना में कर रही है, और चाइना की जो आए दिनों जो पॉलिसीज है, आई मीन, नेवर ट्रस्ट पॉलिसीज है, बहुत कंजर्वेटिव पॉलिसीज है, तो ऑटोमेटिकली क्या है कि द कंट्री, द इन्वेस्टर्स विल स्टार्ट लुकिंग फॉर वन ऑल्टरनेटिव। और इसीलिए द टर्म चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी, वो चाइना प्लस वन टर्मिनोलॉजी वॉच पॉइंट, और उस चाइना प्लस वन में प्लस वन कौन है, तो इंडिया। अब बात यहां पर है,
कि जब आप इस तरह से नरेटिव सेट करके पॉलिसी सेट करके आप इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर रहे हो, और दूसरी तरफ अगर आप इंपोर्ट्स पर अचानक इस तरह से लाइसेंसिंग लाओगे तो इसको इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स कितना अच्छा कहेंगे। दैट्स व्हाट इज द आर्टिकल ऑल अबाउट। तो समराइजिंग दिस आर्टिकल, इसकी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स क्या आप लोग बोलेंगे? नंबर 1, मैंने क्या बताया कि ऐसे टाइम में जब 1991 में हमने लिबरलाइजेशन किया, हमने शुरुआत में प्रोडक्ट मार्केट को लिबरल किया, कैपिटल मार्केट को लिबरल किया, टू सर्टेन एक्सटेंट फैक्टर मार्केट को भी हमने लिबरल किया। आज इंडिया को इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन द वर्ल्ड देख रही है, द वे प्राइम मिनिस्टर इज बीइंग एक्सेप्टेड इन अदर कंट्री। इसलिए नहीं कि वो भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं, इसलिए कि समझ में आ रहा है कि उनको भारत से बहुत ज्यादा क्या है, उनको ऑल टुगेदर दे आर लुकिंग फॉर मेजर बिजनेस फ्रॉम इंडिया, एंड दैट्स व्हाई इतनी जो एक्सेप्टेंस है, द वे आवर प्राइम मिनिस्टर और इंडियन डेलीगेट्स आर बीइंग एक्सेप्टेड इन फॉरेन कंट्रीज, उसके रीजन यही है कि इंडिया इज लुक्ड अपॉन एज मेजर स्ट्रेटेजिक ट्रेड पार्टनर। तो ऐसे में, और दूसरी कॉन्टेक्स्ट मैंने आपको क्या दिया जो उस आर्टिकल में कहीं नहीं था, बताइए। एक तरफ जब हम बात कर रहे हैं कि एक्सेप्ट आवर रुपी एज एन इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट, एज ए करेंसी फॉर इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट, और वैसे में अगर आप इस तरह के स्टेप्स लेंगे तो कहीं ना कहीं दोनों स्टेप्स आपके मेजर्स क्या है, कॉन्ट्रारी हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, एंड दैट्स व्हाई इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स और इंटरनेशनल कम्युनिटी विल क्वेश्चन इट, विल नॉट कंसिडर इट पॉजिटिव। इज इट फाइन डियर? दूसरा मैंने एक एस्पेक्ट क्या बताया कि जो इंपोर्ट्स है हमारे लैपटॉप्स के, टैबलेट्स के, ऑल टुगेदर कहाँ से होते हैं? लार्जली साउथ कोरिया एंड जापान से, जिसके जिससे हमारा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स हैं। आप बताइए किसी से फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है? समझ में आ रहा, आप पड़ोसी के घर, आप पड़ोसी आपके घर फ्रीली जाते हो, खिड़की दरवाजे खुले हुए हैं, समझ में आ रहा है? आप अगर दरवाजा बंद करने लगोगे या खिड़की थोड़ा सा बंद करने लगोगे तो पड़ोसी नाराज होगा ना? अब समझ में आ रहा है, बात यही है भाई। आप इतने दिन तक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट, और आप अपने दरवाजा खिड़की लगाओगे तो यू आर लुकिंग फॉर प्रोटेक्शनिज्म और नॉट, क्लोज्ड इकोनॉमी की बात करने लगे कि नहीं, एक तरफ ओपन इकोनॉमी का नैरेटिव सेट कर रहे हो और खिड़कियां बंद करना शुरू करोगे तो कैसे काम चलेगा? इज इट फाइन ऑल ऑफ यू? अंडरस्टूड? मराठी मीडियम स्टूडेंट्स, आपको समझ में आना? या तुम लोग मराठी मीडियम हो तो बोलते क्यों नहीं हो प्राउडली? हाँ क्यों नहीं बोला तुम लोगों ने? मैं हिंदी इंग्लिश इसलिए तो बात कर रहा था। हाँ वो बोलो या हाँ बोलो, मुझे समझ नहीं। अब मैंने मराठी बोला तो तुम भी एकदम ग्रेट, कम बैक विल बी। तुम लोगों को समझ में आया ना? आई मोर फोकस्ड ऑन यू बिकॉज थोड़ा करेंट अफेयर्स में तुमको मार्केट में भी दिक्कत होती है, तो थोड़ा कहीं भी मैं फास्ट होता हूँ तो तुम लोग सामने ही बैठा रहा करो, ताकि इंडिकेशन दे दिया करो, थोड़ा सा धीरे रह जा तो मैं अकॉर्डिंगली आई मूव। मैंने नहीं लिखवाया, द कंटेंट ऑफ दिस विल गो टू दैट मैगजीन, सॉरी जो बुकलेट में दे रहा हूँ करेंट अफेयर्स का, उसमें चला जाएगा, इसका आपको भी मिल जाएगा। आप लोग आइएगा, मेरे से बात कीजिएगा, जो पहले से बच्चे पढ़कर मेरे चले गए हैं और अगले साल उनका प्रीलिम्स दे रहे हैं, यू कम इन कॉन्टेक्ट मी, आई विल बी प्रोवाइडिंग विद यू। बस सत्य की तुम लोग ने मेरा गुरुदक्षिणा देकर गए हो, क्योंकि वो मांगते हैं रिसिप्ट ना, तो आई शुड बी इन अ पोजिशन टू जस्टिफाई ऑल्सो, बट देन लार्जली आई विल बी गिविंग यू, डोंट वरी। मेरे गुरु दक्षिणा तुम लोग आईएएस बन जाओगे तभी देना, और उसके प्रोपोर्शन में देना। इकोनॉमिक्स में फ्री कुछ भी नहीं होता। अब हम बड़े हो रहे हैं, अच्छा
पर कैपिटा इनकम हमारी बढ़ रही है। तो देर वॉज ए ब्यूटिफुल आर्टिकल ऑन इंक्रीजिंग पर कैपिटा इनकम, पढ़ने से बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छा लगा वो आर्टिकल। यू नीड टू टेक अ नोट, पहले मैं समझा देता हूँ इसके सारे नरेटिव, फिर मैं नोट दूंगा। इस नोट्स को जो आप क्या करेंगे ना, प्रीलिम्स में भी यूज करेंगे इसके फैक्ट्स को, क्योंकि दे कैन आस्क यू इन प्रीलिम्स ऑल्सो द वे थिंग्स है, द वे पर कैपिटा इनकम हैज इंक्रीज, एंड एट द सेम टाइम द कंटेंट ऑफ दिस, द सेट ऑफ इंफॉर्मेशन कैन बी यूज इन आंसर्स राइटिंग ऑल्सो, वेर इन इनको देखकर आप इंडिया के स्ट्रेंथ को क्या कर सकते हैं, हम जस्टिफाई कर सकते हैं। अब जो रिपोर्ट है वो क्या बोलता है कि इंडिया का जो पर कैपिटा इनकम है बाई 2030 इट विल बी नियर बाई 4,000 US डॉलर। और 4,000 US डॉलर का मतलब मैं अगर मानू तो अगर 80 से भी डिवाइड मल्टीप्लाई करो तो हो जाएगा कितना, 3,20,000, 3,20,000। एक खुश होने की बात है ना। अब समझो कि एक एवरेज इंडियन का, मैं उस दिन कितना से डिवाइड कर रहा था आप लोग क्लास में, 400 रुपये में 5 को डिवाइड कर रहा था। बट ये जो डेटा दिख रहा है कि 2030 में पर कैपिटा इनकम है, कोई जरूरी नहीं है कि हमारा इनकम, और फिर मैं इसके बाद बेरोजगारी सॉरी गरीबी और इनइक्वालिटी डिस्कस करेंगे इसके साथ ही, समझ में आता। तो पहले इसको समझो, फिर उसके नरेटिव्स तुमको बहुत अच्छा से समझ में आएगा। ऑल ऑफ यू पे अटेंशन। तुम लोग मेरे से क्लास में ही डर के मत रहना, कहीं बाहर में भी देखे ना लेफ्ट राइट करते हुए, तो मैं ऐसा टीचर हूं कि वहीं पर पॉइंट आउट भी कर दूंगा। अब समझ गए, तो जैसे देवता देवी की तरह बोला है वैसे ही रहो। तो पहला पॉइंट क्या है कि बाई 2030, याद आपके दिमाग में होना चाहिए कि बेस्ड ऑन ए प्रोजेक्शन, बेस्ड ऑन एन एस्टिमेशन, जो इंडिया का पर कैपिटा इनकम है बाई 2030 इट कैन रीच टू 4,000 US डॉलर, जो कि आज के डेट में दैट इज नियर टू 2,500। इसका मतलब 5 साल, सॉरी 7 से 8 साल के बीच में, 2023 अगर मैं जोड़ रहा हूं इसको और 2030 की बात कर रहा हूं, तो आज अप्रोक्सीमेटली हमारी पर कैपिटा इनकम हम कहां देख रहे हैं, नियर अप्रोक्स, हमेशा वर्ड क्या यूज करेंगे आप लोग, अप्रोक्स अप्रोक्स 2,500 US डॉलर है, जो कि हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बाय 2030 दैट विल बी अराउंड 4,000 US डॉलर। अब जब ऐसा होगा, जब एक एवरेज लेवल पर एक इंडियन की इनकम लेवल 4,000 US डॉलर होगा, तो इंडिया विल बी रीचिंग द मिडिल इनकम लेवल ब्रैकेट वाला कंट्री। अभी हम लोअर इनकम लेवल कंट्री हैं, और जैसे ही बाय 2030 हमारा पर कैपिटा इनकम 4,000 US डॉलर हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली हम किस मीडियन में एंटर करेंगे, मिडिल इनकम लेवल कंट्री। और बाय 2030 ये जो मैं बात कर रहा हूं कि हमारी पर कैपिटा इनकम 4,000 US डॉलर होगी, तो जानते हो हमारे जीडीपी कितना होगी, नियर बाई 6 ट्रिलियन डॉलर, 6 ट्रिलियन डॉलर। और तुमने देखो प्रधानमंत्री ने जो ये नरेटिव दिया होगा कि विल बी द थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी, ऐसा नहीं है कि कांग्रेस आई गवर्नमेंट में तो हम लोग थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी नहीं होंगे। जो भी आएगी गवर्नमेंट में अगले साल, वी विल बी थर्ड लार्जेस्ट ओनली बिकॉज दी फंडामेंटल्स हैव बीन सेट एंड द वे वी आर ग्रोइंग इट इज बीइंग एनालाइज्ड, कि हम वैसे ही ग्रो करते रहे तो ऑटोमेटिकली हु सो एवर मे बी इन पावर, अनलेस एंड अंटिल सम स्ट्रक्चरल कुछ ऐसा प्रॉब्लम ना है, आई मीन वी विल बी द थर्ड लार्जेस्ट। सो आई एम नॉट क्वेश्चनिंग, सी एनी गवर्नमेंट एनी प्राइम मिनिस्टर विल टेक ड्यू क्रेडिट बिकॉज फॉर द लास्ट 8 to 9 years ही इज, आई मीन ऑल टुगेदर फॉर्मुलेटिंग पॉलिसीज फॉर द इकोनॉमी, देर इज नो, आई मीन एनी बडी विल फील प्राइड कि भाई मेरे रहते हुए वी बिकेम
फिफ्थ लार्जेस्ट, फिर हम थर्ड लार्जेस्ट होंगे। हैविंग सेड ऑल दीज थिंग्स, एक चीज मैं आपको बताने चाह रहा हूँ कि 2030 में याद रखिएगा कि हमारा पर कैपिटा इनकम कितना होने वाला है, $4,000। हम क्या होने वाले हैं, मिडिल इनकम लेवल कंट्री, और उसमें हमारी जीडीपी की साइज कितना होना चाहिए, $6 ट्रिलियन। अब ये जो हमारे इकोनॉमिक वेरिएबल है जो कि बाय 2030 विच विल बी अटेनिंग, इसमें किस किस चीज का कंट्रीब्यूशन है ये भी हमें देखना होगा। तो पहला कंट्रीब्यूशन है कि जो हमारा एक्सटर्नल ट्रेड है जो 2023 में अगर हम देखेंगे तो दैट इज $1.2 ट्रिलियन। वन लिखो मत, अभी मैं लिखाऊंगा इसका डेटा, तुम लोग गलत लिखोगे मेरे ये परेशानी होगी, मैं लिखा दूंगा, प्लीज डोंट राइट इसको, आई विल बी डिक्टेटिंग यू जो इम्पोर्टेंट है, तुम लोग मत लिखो, सुनो ध्यान से। तो 2023 में जो हमारा सबसे पहले जो $6 ट्रिलियन हमारी इकोनॉमी 2030 में होगी, उसमें मेजर कंट्रीब्यूटर कौन होगा, तो मैंने तुम लोग को सिखाया था ना कि बहुतों को इसमें नहीं भी सिखाया है, बट जिनको सिखाया है, C+I+D+X-M, एक्सपोर्ट था कि नहीं, इस एक्सपोर्ट्स का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में होगा कि नहीं। तो मैंने यही बोला ना कि जो $6 ट्रिलियन की हमारी जीडीपी होने वाली है बाई 2030, उसमें मेजर कंट्रीब्यूशन किसका है, हमारा एक्सटर्नल ट्रेड का है। क्या है, एक्सटर्नल ट्रेड का। और उस एक्सटर्नल ट्रेड में हम, मैं जो बात कर रहा हूं कि जो हमारा अभी 2023 में हमारा एक्सटर्नल ट्रेड है उसकी वैल्यू है $1.2 ट्रिलियन, जो कि बाई 2030 वो कितना होने वाली है, $2.1 ट्रिलियन। आज समझिए, आज हमारी इकोनॉमी $3.5 ट्रिलियन की है, 3 to 3.5 ट्रिलियन की हमारी इकोनॉमी है। इकोनॉमी मतलब है का मतलब क्या हुआ, जीडीपी जीडीपी, जीडीपी होने का मतलब क्या हुआ, मनी वैल्यू प्रोडक्शन का, समझ में आ रहा। तो 3.5 अप्रॉक्स ट्रिलियन की आज हमारी इकोनॉमी है। जब 3.5 ट्रिलियन की इकोनॉमी आज है तो उसमें एक्सटर्नल ट्रेड कितना है, $1.2 ट्रिलियन। बाई 2030 इस एक्सटर्नल ट्रेड का जो कंट्रीब्यूशन होगा हमारी इकोनॉमी में वो होने वाला है $2.1 ट्रिलियन। इसका मतलब अगर आज के डेट में एक्सटर्नल सेक्टर, एक्सटर्नल ट्रेड जो है हमारा वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, उसकी जो वैल्यू है एक्सटर्नल ट्रेड का $1.2 ट्रिलियन बाई 2030, ये कितना बढ़कर होने वाला है, 2.1। अंडरस्टूड? अब आप ही सोचो कि $6 ट्रिलियन की इकोनॉमी में 2.1 ट्रिलियन किसका कंट्रीब्यूशन होगा, तो एक्सटर्नल ट्रेड। अब देखो दोनों कॉन्टेक्स्ट है, जो मैंने पहला आर्टिकल डिस्कस किया ना, तो देखो एक एनालिस्ट कैसे डिस्कस करता है, जब इस तरह का हमारा प्रोजेक्शंस है कि $6 ट्रिलियन की इकोनॉमी होंगे बाय 2030, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी होंगे, उसमें एक्सटर्नल ट्रेड का कंट्रीब्यूशन $2.1 ट्रिलियन होगा, और हम इस तरह के इंपोर्ट पर लाइसेंसिंग कर्व चलाएंगे, तो डोंट यू थिंक दैट कैन, मार द प्रोजेक्शंस विच हैव बीन सेट फॉर द कंट्री इन 2030। अब समझ में आ रहा है, एक तरफ हम क्या कर रहे हैं कि एक्सटर्नल ट्रेड की प्रोजेक्शन जो है 2.1 ट्रिलियन की होगी, और अगर हम अपने फ्री ट्रेड पार्टनर के साथ ही लाइसेंसिंग इम्पोज करने लगेंगे, तो बताइए कि कहीं ना कहीं ये जो हमारा $2.1 ट्रिलियन का एस्टिमेट है दैट कैन बी इन्फ्लुएंस्ड और नॉट। तो देखिए एक डेटा को मैं इससे बताना चाह रहा हूं कि हाउ, यू कैन एनालाइज कि भाई ये गवर्नमेंट, आप सोचोगे अपने दिमाग में कि ये प्रोजेक्शन ऐसा बोल रहा है, $6 ट्रिलियन की इकोनॉमी में $2 ट्रिलियन हमारा एक्सटर्नल ट्रेड का कंट्रीब्यूशन होगा, और अगर हम इस तरह की पॉलिसी लेते आए, इस तरह का मेजर लेने आएंगे लेंगे जहां पर हम इंपोर्ट्स को कर्व करेंगे और दो भी फ्री ट्रेड पार्टनर के साथ,
तो ऑटोमेटिकली समवेयर और अदर जो हमारा प्रोजेक्शन से वो सही नहीं होगा. इज इट फाइन ऑल ऑफ यू? क्या याद हुआ तुमको? क्या क्या याद हुआ? पहला क्या याद हुआ? 2030 में हम लोग क्या बनने वाले हैं और क्या बने? पहला $6 trillion इकोनॉमी, नंबर टू $4,000 हमारा पर कैपिटा इनकम, एंड नंबर थ्री विल बी एंटरिंग इनटू मिडिल इनकम लेवल कंट्री. दूसरा सबसे मेजर ड्राइवर इस जीडीपी का कौन है? एक्सटर्नल ट्रेड है, जो आज के डेट में उसकी वैल्यू क्या है? $1.2 trillion, जो बाय 2030 कितना होने वाली है? $2.1 trillion. अब ये एक्सटर्नल ट्रेड तो ठीक है, और एक्सटर्नल ट्रेड में कौन आएगा? इंपोर्ट्स भी आएंगे, एक्स माइनस एम है ना, इंपोर्ट्स भी आएंगे. दूसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर जानते हैं क्या है आज के रेट में? मैं हमेशा बोलता हूं तुम लोग को देखकर, तुमको मैं क्या बोलता हूं? जनरेशन जेड, इनका कंजम्पशन. जनरेशन जेड वो होते हैं जो 1996 और 2009 के बीच में जिनका जन्म हुए रहता है, वो जनरेशन जेड होते हैं. ये बचपन से ही बहुत ईगो वाले होते हैं, मैं तो पैदा लेते ही उनमें ईगो रहता है. समझ में आ रहा? अरे गलत नहीं है, तुम लोग हंसो मत, तुम्हारी करेक्टरिस्टिक्स बोल रहा हूँ मैं. इनको, इनका कंजम्पशन लेवल डिफरेंट होता है, इनको कुछ ना कहोगे तो दूर चले जाएंगे. समझ में आ रहा? और हम लोग को ना, हम लोग को बोल दिया जाए एक बार ना तो दूसरी बार कहेंगे नहीं, और दूसरी बार हमने मांगा तो दो लगेगा. समझ में आ रहा? तो ये हमारा जनरेशन था, हम भी कभी जनरेशन जेड से बिलोंग करते थे, बट हम ऐसे नहीं थे, क्योंकि ओवरऑल एनवायरमेंट, ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ वैसा सपोर्ट नहीं करता था. आज जो आपका करैक्टरिस्टिक्स है, जो लैंग्वेज आप समझते हो, जो आपका थॉट प्रोसेस है, वो डिफरेंट है, और ये कहीं ना कहीं आपके कंजम्पशन स्पेंडिंग को क्या करता है? इन्फ्लुएंस करता है. इंडिया में बाई 2047 वी विल हैव द लार्जेस्ट यूथ पॉपुलेशन इन द वर्ल्ड. और आप सोचो कि जो इतना बड़ा यूथ पॉपुलेशन होगा उसका कंजम्पशन कितना होगा. और इसीलिए मैंने बोला कि कोई भी गवर्नमेंट रहे, अगर 6.5 से 7.5 के बीच में हमारी इकोनॉमी ग्रो करे तो डेफिनेटली विल बी रीचिंग थर्ड स्पॉट. तो ये जो जनरेशन जेड है, सबसे ज्यादा आज वर्किंग एज पॉपुलेशन हमारे यहाँ, और जिनके पास वर्किंग एज पॉपुलेशन इतना होगा तो मिडिल कंजम्पशन बेस उनका उतना ही होगा. तो आज के डेट में अगर आप देखोगे कि जो जीडीपी में कंजम्पशन सी क्या था, हमारा कंजम्पशन था, यहां पर क्या था? सी इज इक्वल टू कंजम्पशन. ये जो पार्ट जो जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है, दैट इज नियर टू 55%. आप बताइए कि एक इकोनॉमी में अगर यही एजिंग पॉपुलेशन रहता तो इतना कंजम्पशन होता क्या? नहीं. देखो मैं इसके जस्टिफिकेशन दे रहा हूं तुमको. चाइना हैज ऑल्सो एंटर्ड इनटू दैट एजिंग पॉपुलेशन. चाइना ने बहुत खुशी खुशी वन चाइल्ड पॉलिसी नॉर्म को टू चाइल्ड पॉलिसी नॉर्म में कन्वर्ट नहीं किया था. उसको लगने लगा कि अब मेरा लेबर फोर्स सस्टेनिंग नहीं होगा, तो क्या हुआ कि उसने क्या किया? टू चाइल्ड नॉर्म पॉलिसी. बट एक चीज मैं आपको बता दूं, एक बात, व्हेन यू स्टार्ट एंजॉयिंग द स्पेस विथ वन चाइल्ड और नो चाइल्ड, तब आपको कोई पॉलिसी बनाओ कुछ चेंज नहीं हो सकता. आई मीन दैट्स व्हाट आज जापान से लेकर
यूएसए से लेकर, कनाडा से लेकर, इजराइल से लेकर, ये जो कंट्रीज हैं दे आर ऑन द वर्ज ऑफ एजिंग पॉपुलेशन। तो क्या होता है कि जो आपका जनरेशन की इस कैरेक्टरिस्टिक्स में बता रहा था कि विद इकोनॉमिक ग्रोथ जो सोसाइटी का मेंटल सेटअप होता है, मैच्योरिटी होता है, दैट आल्सो चेंजेज। हमारे समय में अगर मैं आपको बता दूं कि हाउ वी कंसीडर मैरिज, मतलब मैं आपको इसका आंसर नहीं दे पाऊंगा शायद, कि हमको पता था कि करना ही होगा, देयर नो वे आउट। और सबसे बड़ा, हमको अच्छा लगे ना लगे, सोसाइटी को अच्छा लगना चाहिए। पता नहीं उनको मेरी शादी से सोसाइटी को क्या लेना। आपका जो जनरेशन है ना, दैट टेक्स डिसीजंस ऑन इट्स ओन। उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता कि तू जो बोलना है बोलो, मुझे करना होगा तो करूंगा, नहीं करना होगा तो नहीं करूंगा। आई एम नॉट क्वेश्चनिंग दिस डिसीजन, आई एम नॉट क्वेश्चनिंग द जनरेशन दैट व्हाट हैपेंस इन एनी कंट्री जहां पर इकोनॉमिक ग्रोथ होता है एंड सोसाइटी ऑल्सो विल एक्सेप्ट कि हाँ यार दे आर लाइफ, दे आर विलिंग टू एंजॉय। उनका मन करेगा कि हाउ दे वॉन्ट टू लिव। सी दैट ओनली हैपेंस ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम एंड दैट्स व्हाट एग्जैक्टली हैपेंस विद अदर कंट्रीज जिनका मैंने नाम लिया। बट देन एक इकोनॉमिक ग्रोथ में जितना टेक्नोलॉजी का इंपॉर्टेंस होता है, जितना कैपिटल का इंपॉर्टेंस होता है, याद रखिएगा कि लेबर फोर्स की सस्टेनेबिलिटी उतनी ही इंपॉर्टेंस हो। इसीलिए मैं कभी भी, आप लोग मुझे नहीं, मैंने कभी आज तक नहीं बोला है ना कि पॉपुलेशन ग्रोथ इज ए प्रॉब्लम। पॉपुलेशन ग्रोथ बिकम्स प्रॉब्लम व्हेन योर इकोनॉमिक ग्रोथ इज लेस देन पॉपुलेशन ग्रोथ। मैं अगर इतना कमा रहा हूं, आई एम अर्निंग दैट मच, कि हम दो हमारे चार भी हो तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, तो दैट विल नॉट बी अ वरी। थिंग्स बिकम वरी कि एक को खाने का पैसा नहीं है और चार चार बच्चे हैं हमारे घर में, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि इफ आई एम नॉट एबल टू मैनेज देन आई एंड माई फैमिली बिकम्स बर्डन ऑन द इकोनॉमी और नॉट। और ये क्या होता है ना, इसका इम्पैक्ट क्या होता है ना, एक जनरेशन से दूसरे एक जनरेशन पर पड़ते जाता है। अगर मान लीजिए कि मैं आई एम नॉट कैपेबल, मेरे बच्चे नहीं पढ़े, तो हो सकता है कि दैट मे पास ऑन टू द नेक्स्ट जनरेशन ऑल्सो, और एक के बाद एक हम लोग किस पर बर्डन होंगे, इकोनॉमी पर। तो यहां पर मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जो कंजम्पशन लेवल है, आने वाले दिनों में ये कंजम्पशन लेवल और बढ़ने वाला है। आपको मैं कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूं वेयर इन यू कैन फाइंड कि टू व्हाट एक्सटेंट जो जनरेशन जेड का कंजम्पशन है किस तरह से बढ़ा है, एंड यू विल अग्री विद मी बेस्ड ऑन द डेटा। रिसेंटली हीरो एंटर्ड इनटू एन अग्रीमेंट विद जॉइंट वेंचर विद हार्ली डेविडसन, एंड दिस मे सरप्राइज यू कि भाई कि हीरो वंस स्टार्टेड विद प्रोड्यूसिंग बाइसिकल, मैन्युफैक्चरिंग बाइसिकल, देन हीरो बिकम रियल हीरो ओनली व्हेन इट मैरिज होंडा। और देखिए इस ज्वाइंट वेंचर का, व्हाट एवर मे बी द कंपल्सन फॉर बोथ ऑफ देम, नो डाउट एफडीआई जो नॉर्म्स थे दैट वाज द ओनली कंपल्सन कि होंडा अकेले एंटिटी इंडिया में इन्वेस्ट नहीं कर सकता, इट नीड टू कम इन टू एन अग्रीमेंट विद दी लोकल इंडियन प्लेयर एंड दैट्स व्हाट बोथ कम टूगेदर। बट देन देखिए जो एफडीआई का बाद में मैं डिस्कस करूंगा लार्जली, आप बताइए कि मुझे लगता है कि होंडा को तो बहुत एक्सपीरियंस था, सबसे ज्यादा इस ज्वाइंट वेंचर में किसी को फायदा हुआ तो हीरो को फायदा हुआ। ऑल टुगेदर द वे इट इज एंजॉइंग द मार्केट शेयर इन टू व्हीलर सेगमेंट, एवरीबडी नोज। बट देन जैसे जैसे ये पर कैपिटा इनकम बढ़ा और अब आपको लगने लगा कि अरे जो सिंपल वाला टू व्हीलर है ना, इसमें अच्छा नहीं है। अब द गर्ल्स स्टार्टेड, गर्ल्स को क्या होने लगा कि अरे स्कूटी उतना अच्छा नहीं है, दे कैन ड्राइव टू व्हीलर्स ऑल्सो। नॉट ओनली दैट, जो हीरो को
रूरल सेगमेंट में जो ज्यादा डिमांड था, बट रूरल सेगमेंट में भी क्या होगा कि जो ये कंज्यूमर बेस है ना, उसको लग रहा है यार ये स्लिम ट्रिम गाड़ी नहीं चलेगी। समझ में आ रहा? द डिमांड फॉर हाई एंड बाइक सेगमेंट्स द वे इट हैज इंक्रीज इन द कंट्री दैट अगेन जस्टिफाइज दैट पुअर कैपिटा इनकम हैज इंक्रीज। और ये जो हाई एंड सेगमेंट है दैट कंपेल्ड हीरो टू अगेन सेकेंड दैट टू विथ हार्ली डेविडसन एंड दैट टू दे हैव एंटर्ड इनटू आई मीन दे आर गिविंग टफ कंपटीशन टू रॉयल एनफील्ड, जहां पर 350 सीसी की बाइक उन्होंने लाया है ला रहे हैं एंड ऑल टुगेदर दैट इज इन द सेम प्राइस रेंज जहां पर रॉयल एनफील्ड है। वही नहीं, आप ऑन द स्ट्रीट्स यू कैन फाइंड द गर्ल्स ड्राइविंग रॉयल एनफील्ड। दैट्स व्हाट इज द ड्राइव की कंजम्पशन डिमांड तुम्हारा क्या है। सो वन जस्टिफिकेशन कि कंपनी जो है जो प्रोड्यूसर्स है व्हेन दे आर गोइंग फॉर हाई एंड बाइक सेगमेंट्स दैट इज सेल्फ जस्टिफाई कि हमारा कंजम्पशन डिमांड क्या हो रहा है हायर होने वाला। दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको इंडस्ट्री से दे रहा हूं। हमारे समय में अगर किसी के पास पार्कर पेन होता था और रिनॉल्ड्स का नया जो वर्सन पेन होता था ना, तो हम लोग बोलते थे कि अरे उसके पास तो रिनॉल्ड्स है, और जिसके पास पार्कर हो गया तो हम लोग उस पेन को मतलब उससे लेंगे भी ना तो देखेंगे ही, उसे लिख भी नहीं सकते। एंड इट्स नॉट आई मीन इट्स सिंपल। आपके भी मैं एग्जांपल ले रहा हूं, आपकी जनरेशन में क्या होता है, 3 to 4 years बैक आप अपनी क्लासेस में या ग्रेजुएशन डेज में आपने देखा होगा कि एक इंडिविजुअल के पास आईफोन होता होगा तो आप बोलते होंगे आईफोन यूज्ड टू बी स्टेटस, उसका सोशल स्टेटस यार उसके पास आईफोन है। अगेन मेरे जनरेशन से आपके जनरेशन थे जहां पर आप आईफोन को स्टेटस बनाते थे, आज अगर मैं इसी क्लास में दूं तो बहुत सारे बच्चों के साथ के पास आईफोन्स होंगे एंड दैट्स व्हाट जो टैग था समझ मेरा सोशल स्टेटस का दैट हैज गॉन, आई मीन दैट हैज गॉन अवे, क्योंकि लार्जर जो कंजम्पशन बेस है विद इंक्रीज इन पर कैपिटा इनकम यू कैन इजिली अफोर्ड एंड यू कैन इजिली कंज्यूम। और यही था कि एप्पल वॉज फोर्स टू सेट अप इट्स स्टोर इन मुंबई। सी दैट्स व्हाट द ह्यूज कंजम्पशन डिमांड। और यही इस आर्टिकल में भी कि मैंने ये सारे एग्जाम्पल आपको दिए इन ऑर्डर टू जस्टिफाई कि देखो किस तरह से हमारा हाई एंड सेगमेंट्स हाई एंड प्रोडक्ट्स के लिए हमारा कंजम्पशन डिमांड बढ़ा है। और इस आर्टिकल में भी यही बात की गई है कि आज जो नियर बाई 55% to 56% जो हमारे जीडीपी को कोई ड्राइव कर रहा है तो वह है हमारा फर्स्ट सी दैट इज कंजम्पशन। इज इट फाइन ऑल ऑफ यू? इतना समझ में आया? अब नेक्स्ट समझना है। इस रिपोर्ट में यह भी बात कही गई है कि तेलंगाना जो है उसका जो पर कैपिटा इनकम है वो सबसे ज्यादा है आज के डेट में इस 23 में एंड दैट इज नियर टू $3,300। सीधा बैठो तुम लोग, तो पहले कितना है $3,300 सबसे ज्यादा पर कैपिटा इनकम है, फॉलोड बाय कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला एंड आंध्र प्रदेश। मैं लिखाऊंगा, पहला मैंने क्या बोला, तेलंगाना का सबसे ज्यादा है, उसके बाद कौन है, याद है रिपोर्ट तुम अच्छी तरह से पढ़ा करो, तंग करते रहते हो। तेलंगाना समझ में आ रहा, फॉलोड बाय आई मीन कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला एंड आंध्र प्रदेश। ये है पर कैपिटा इनकम में फ्रॉम इन डिसेंडिंग ऑर्डर फ्रॉम हाईएस्ट टू लोएस्ट। अंडरस्टूड? अब इसमें याद रखिए इस डेटा को तुम लोग ब्यूटीफुली इनइक्वालिटी और रीजनल इम्बैलेंस से क्वेश्चन आता है ना, तो देखो कैसे डेटा का यूज करेंगे, मैं तुमको ये भी बताऊंगा इसी पर्टिकुलर डेटा से।
अगर हम, मैंने क्या बोला, पांच स्टेट्स का नाम बोला जो हाईएस्ट है पर कैपिटा जीडीपी में, पर कैपिटा इनकम में, पहला मैंने बोला तेलंगाना, दूसरा बोला कर्नाटका, दूसरा मैंने बोला तमिलनाडु, केरला एंड आंध्र प्रदेश, सब सदर्न स्टेट्स हैं मोर और लेस। बहुत अच्छी बात है। इसमें अगर हम तेलंगाना को लेंगे, दिल्ली को लेंगे, कर्नाटका, हरियाणा, गुजरात एंड आंध्र, तो ये पांच छह पांच स्टेट्स हैं और एक यूटी है। अगर उसको लेंगे तो यही हमारी कंट्री की जीडीपी में 20% कंट्रीब्यूट करते हैं। और दीज स्टेट्स विल हैव पर कैपिटा जीडीपी ऑफ $6,000 बाई 2030। एवरेज पर कैपिटा जीडीपी मैंने कितना बोला, 4,000 बाई 2030। बट अगर मैं तेलंगाना को लेता हूं, दिल्ली को लेता हूं, कर्नाटका, गुजरात, आंध्रा, तो यही हमारे जीडीपी में आज के डेट में 20% कंट्रीब्यूट करते हैं। और अगर इन स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज को लेकर अगर हम पर कैपिटा जीडीपी देखें तो बाई 2030 वो क्या होगा, $6,000। एक एक पार्ट। दूसरा पार्ट, अगर हम कुछ लार्ज स्टेट्स यूपी एंड बिहार को देखें जो कि देख कंस्टिट कंसिस्ट ऑफ 25% ऑफ इंडिया पॉपुलेशन, 25% ऑफ इंडिया पॉपुलेशन, 2030 तक इनका पर कैपिटा इनकम होगा वो $2,000 से भी कम होगा। आप देखो, दो मणिपुर तो नहीं जो कंट्रोवर्सी हुआ, दो इंडिया तो दिखाई दे रहा है, दो इंडिया दिखाई दे रहा है कि नहीं। अब फिर से मैं बता रहा हूं, बाई 2030 तेलंगाना, गुजरात, दिल्ली, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, दे कंसिस्ट ऑफ 20% ऑफ द जीडीपी। एंड बाई 2030 इनका जो इन सारे स्टेट्स को कंबाइंड टुगेदर पर कैपिटा हम निकाले तो दैट विल बी $6,000। दूसरी तरफ दो स्टेट्स हैं यूपी एंड बिहार, दे कंसिस्ट ऑफ 25% ऑफ द इंडिया पॉपुलेशन, बट 2030 के बाद भी उनका जो पर कैपिटा इनकम होगा दैट विल बी बिलो $2,000। आप बताइए, दैट्स व्हाट टू कॉन्ट्रास्टिंग डेटा आपको दिख रहा है कि नहीं। इससे जानते हैं दो चीजें पता चलती है, एक तो पता चलेगी कि ऑन रीजनल बेसिस देर इज अ रीजनल इनइक्वालिटी, देर इज अ रीजनल इंबैलेंस। एक तरफ कुछ स्टेट्स आर कंट्रीब्यूटिंग 20% टू द कंट्रीज जीडीपी, और वहीं लार्जर पॉपुलेशन बेस वाले स्टेट्स पर कैपिटा इनकम वो भी कब, 2030 तक भी $2,000 से कम रहेगा। इसका मतलब नेशनल एवरेज का, नेशनल का आधा भी नहीं, $4,000 बात कर रहे हैं कि नहीं। हाँ, तुम लोग इसी पर्टिकुलर, अगर मान लो कि तुम लोग मेंस का आंसर लिख रहे हो और लिख रहे हो कि रीजनल इंबैलेंस, कमेंट ऑन द रीजनल इंबैलेंस सिंस इंडिपेंडेंट इन इंडियाज, कमेंट ऑन रीजनल इंबैलेंस इन इंडिया सिंस इंडिपेंडेंस, आप बताओ आज के डेट में तुम्हारे आंसर में ये पर्टिकुलर डेटा तुमने लिखा और जैसे ही ये डेटा लिखा तुरंत जस्टिफाई हो गया कि आज भी रीजनल इनइक्वालिटी, रीजनल इंबैलेंस क्या करती है, एग्जिस्ट करती है। और मैं बार बार यही बोलता हूं कि अपने नरेटिव्स को कैसे जस्टिफाई करोगे, तो इस डेटा से जस्टिफाई करो। जीएस पेपर 3 में कभी भी आप अपनी ओपिनियन दे रहे हो तो नहीं चलता है, समझ में आ रहा है? आपको डेटा के साथ क्या करना पड़ेगा, जस्टिफिकेशन देना ही पड़ेगा,
then only, I mean, you will be able to justify your viewpoint. Otherwise, opinion ka koi acceptance nahi hai. Opinion to sab log dete hai. Jisne ek bar balla nahi pakda, wo bolta hai, Tendulkar does not play well, Kohli does not know. Understood? अब रास्ते चलते बस ट्रेन देखो ना, चाय वाले के दुकान पर कितने लोग ओपिनियन देते हैं, मोदी अच्छा नहीं कर रहा. वो बेचारा सोया नहीं है, 16 घंटे 18 घंटे इधर से उधर घूम रहा है, समझ में आ रहा, फिर भी ये सो कर रहा है, आधी नींद में ही है, चाय पी रहे, काम नहीं कर रहा. अच्छा भाई, डेमोक्रेटिक कंट्री है, क्या करेंगे. आई मीन एंड इट्स नॉट ओनली अबाउट हिम और एनीबडी. मनमोहन सिंह अच्छा नहीं किया. अरे यार, पहले उनको उसके उस पर कमेंट करने के पहले सोचो ना, तुम किस पर कमेंट कर रहे हो. टू ए जेंटलमैन, जो कि आई मीन वो गलत साथियों के कहते हैं ना कि साथ रह गया, तो उसी का मतलब ये है कि द वे अदरवाइज इफ ही वुड हैव बीन विद अ गुड फ्रेंड्स, ट्रस्ट मी, इंडिया वुड हैव बीन डन मच बेटर. क्योंकि उनकी पॉलिसीज भी खराब नहीं थे. आज ये गवर्नमेंट बहुत सारी उनकी पॉलिसीज को ही रेफर कर रहे हैं, ये माने या ना माने, बट ओके हम मानेंगे या नहीं माने, वो दिखता है ना डॉक्यूमेंट्स में. मनरेगा उन्हीं का है, फूड सिक्योरिटी एक्ट उन्हीं का है, मिड डे मील स्कीम उन्हीं का है. सिर्फ इन्होंने क्या किया, एग्जीक्यूशन पर ज्यादा ध्यान. सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू ऑल कि आई मीन वी नीड टू अंडरस्टैंड कि रीजनल इम्बैलेंस. ऐसे में जब पर कैपिटा इनकम जीडीपी ग्रोथ बढ़ रही है, रीजनल इनइक्वालिटी इज नेवर गुड. देखिए, रीजनल इनइक्वालिटी का मैं 2-3 एग्जांपल बता रहा हूँ, सो दैट कि थोड़ा सा आप ब्रॉडन करो अपने व्यू पॉइंट्स को. मैं हमेशा महाराष्ट्र का एग्जांपल दे रहा हूँ. अगर महाराष्ट्र में भी इस तरह से मैं डेटा लेकर देखूँ ना, तो कुछ ना कुछ नज़ारा ऐसे ही दिखेगा तुम्हें. ये इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में नज़ारा है, ये महाराष्ट्र के कॉन्टेक्स्ट में भी यही नज़ारा होगा कि कुछ लोग जो है ना, कुछ रीजन है ना, वो फ्लरिश हो रहा है एट द कॉस्ट ऑफ अदर रीजन. इसका मतलब जो पॉलिसीज हैं वो सेंट्रिक टुवर्ड्स फ्यू सेलेक्टेड रीजन ओनली. और आपने देखा जो मैंने 6 स्टेट्स यूनियन टेरिटरी जिनका नाम बताया आपको, दिल्ली हरियाणा बोला कि नहीं, आई एम कवरिंग लार्जर पार्ट ऑफ एनसीआर और नॉट, बताइए इंडस्ट्रियल एक्टिविटी सबसे ज्यादा कहाँ होती है, वहीं होती है कि नहीं. फिर मैंने तेलंगाना का एग्जांपल लिया, गुजरात का एग्जांपल लिया, आंध्रा का एग्जांपल लिया. आई मीन ऑल टुगेदर दीज स्टेट्स, आई मीन जो भी वहां पर सेक्टर है, ऑल टुगेदर लार्जेस्ट सेट ऑफ इन्वेस्टमेंट्स आर बीइंग डन. तो आज बताइए कितना कंट्रीब्यूशन क्यों आ रहा है, क्योंकि इंडस्ट्रियल एक्टिविटी क्या है, ज्यादा है. और दूसरा ये भी मैंने बोला कि जो 5 स्टेट से जहां पर कैपिटा इनकम बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, सबसे ज्यादा है, तो तेलंगाना मैंने बोला, क्योंकि हैदराबाद आपको पता है ना, तेलंगाना बोल रहा हूं, तो इसका मतलब हैदराबाद एक ज्वाइनिंग एरिया जहां पर इंडस्ट्रियल एक्टिविटी अच्छी है. फिर मैं आपको बोल रहा हूं कर्नाटका बोल रहा हूं, तमिलनाडु बोल रहा हूं, केरला बोल रहा हूं, आंध्र प्रदेश. अंडरस्टूड? तो आप समझो कि कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल रीजन्स एक शॉकिंग है कि महाराष्ट्र नहीं है, जबकि अगर दैट इज ए शेम ऑन द पॉलिसी मेकर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर स्टेट कि ये स्टेट इतना वेल अलाइंड है, सब कुछ है इसके पास, इतना इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज होता है, बट इट बिकॉज ऑफ द पॉलिसी पैरालिसिस एट द स्टेट लेवल वेयर इन द स्टेट इज नॉट एबल टू कंट्रीब्यूट लार्जर टू द कंट्रीज जीडीपी. यहां पर सबसे बड़ी बात है ना कि कुछ पर्टिकुलर सिटीज है, आई मीन वही लिमिट हो गए हैं, वाइल अदर पार्ट्स आर ब्लीडिंग. नहीं तो सिंपल सी बात मैं बोलता हूं कि आज आपको क्या जरूरत थी कि आप पुणे और मुंबई जाते और यहां के बच्चे को दिल्ली जाने की जरूरत हो. अगर लार्जर रूरल बेल्ट आ रहा है, पुणे जाता है, मुंबई जाता है, नागपुर जाता है, नासिक जाता है पढ़ाई करने के लिए भी, तो मैं बोलता हूं कि इतना रेवेन्यू आता है स्टेट को, वो फिर कहां जा रहा है. और इंफ्रास्ट्रक्चर भी ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा है, बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर. आई मीन लिविंग फ्यू सिटीज. सो दैट्स व्हाट टॉक्स अबाउट
याद रखिएगा रीजनल इम्बैलेंस। एक और मैं पॉइंट ऐड करना चाह रहा हूँ कि सेकेंड फाइव ईयर प्लान, थर्ड फाइव ईयर प्लान में शुरुआत में जो स्टील प्लांट सेटअप की गई थी, आई मीन डिफरेंट स्टेट्स में, दैट वाज ओनली आई मीन ए प्रोग्रेसिव स्टेप इन ऑर्डर टू आई मीन रिड्यूस रीजनल इम्बैलेंस। बट देन आज बहुत सारा डिसीजंस आप देखेंगे जो गवर्नमेंट ले रही है आइदर एट द स्टेट लेवल और सेंट्रल लेवल, जिसमें इकोनॉमिक इंटरेस्ट कम और पॉलिटिकल इंटरेस्ट अधिक रह रहा है, एंड दैट्स व्हाट इज अ बिग क्वेश्चन मार्क व्हिच लीड्स टू रीजनल इम्बैलेंस। मैं बोलता हूं कि आज आप इतने आईएम्स, एम्स, आईआईटी सेटअप किए, आप वैसे रीजन में क्यों नहीं सेटअप किए जहां पर आई मीन ऑल टुगेदर जो एक्सट्रीम बैकवर्ड है। आप एक इंस्टीट्यूशन ऑफ एक्सलेंस अगर वैसे रीजन में ही सेटअप हो जाता तो लार्जर प्रॉब्लम ऑफ गरीबी बेरोजगारी वुड हैव बीन रिजॉल्व्ड। क्यों? क्योंकि बेटर कनेक्टिविटी होती, आई मीन लार्जर इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप होता, तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन तो उसी से होता। आई विल नॉट बी डिस्कसिंग मच अबाउट दैट, सिंपली हम लोग देख रहे हैं पर कैपिटा इनकम, बट देन ये डेटा क्या शो कर रहा है कि देयर इज ह्यूज ग्रॉस रीजनल इम्बैलेंस, रीजनल इन इक्वालिटी। आज एक और फैक्टर है, दो फैक्टर मैंने बताया जो ग्रोथ को ड्राइव कर रहा है हमारा। पहला मैंने एक्सटर्नल ट्रेड बताया, दूसरा मैंने क्या बताया आपको, कंजम्पशन, और तीसरा कंजम्पशन से ही रिलेटेड मैं बता रहा हूँ कि वर्किंग एज पॉपुलेशन। वर्किंग एज पॉपुलेशन आज 2022 में जो था हमारा 64.2% था, जो कि मार्जिनली बढ़ा बाद में 64.8% हुआ, बट बाई 2040 इट विल बी थोड़ा सा मार्जिनली कम होगा 63.6, और फिर फॉल होगा 61%। अब देखो यहां पर इस डेटा, एक डेटा याद रखना कि जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है हमारा आज और अगले 10-20 सालों तक, फिर से मैं बोल रहा हूं पूरा डेटा 63.6, 64% याद नहीं करने की जरूरत है आपको। आपको याद करना है कि जो वर्किंग एज पॉपुलेशन हमारे कंट्री में है आज और आने वाले 20 सालों तक, दैट शुड बी नियर अबाउट 60%। अंडरस्टूड? अप्रोक्सीमेटली कितना है हमारा, 60%। देखिए इस 60% ऑफ वर्किंग एज पॉपुलेशन ही क्या है ना कि बहुत ज्यादा है। इसका मतलब यू कैन एक्सपेक्ट दैट इस वर्किंग एज पॉपुलेशन, 60% ऑफ द पॉपुलेशन जब वर्किंग एज है, एंड द परसेंटेज विल रिमेन मोर और लेस बाय 2050। मैंने आपको शुरुआत ही बोला ना कि ये प्राइम मिनिस्टर बोले या कोई दूसरा प्राइम मिनिस्टर आकर बोले, विल बी सिंपली टचिंग थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी, और गोल्डमैन सैक्स का रिपोर्ट है कि बाय 2075 वी विल बिकम द सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड। जब हमारी जीडीपी कितना होगी, इट विल बी नियर अबाउट 52 ट्रिलियन डॉलर, और हम चाइना से बहुत पीछे नहीं रहेंगे। चाइना का जीडीपी 57 ट्रिलियन होगी, लीडिंग फर्स्ट लार्जेस्ट, और हम नियर बाई आई मीन विल बी नॉकिंग ऑन द डोर्स ऑफ चाइना, 52 ट्रिलियन डॉलर। तो ये जो ह्यूज ड्राइव देख रहे हो ना जीडीपी में, वन ऑफ द रीजन इज कंजम्पशन। डिज इट फाइंड डियर, ये पूरा आर्टिकल समझ में आया आपको, जीडीपी ग्रोथ समझ में आई? चलो अब याद कैसे करेंगे, याद हो जाएगा तुमको जैसे मैं बता रहा हूं, उस तरह से दिमाग में बैठा लो, फिर मैं लिखा दूंगा। बोलना मेरे साथ, 2030 में हमारा यूएस पर कैपिटा जीडीपी कितना होगा, 4,000 US डॉलर। हमारी इकोनॉमी की साइज कितनी होगी, 6 ट्रिलियन डॉलर, और विल बी एंटरिंग इन टू मिडिल इनकम लेवल कंट्री। तीन डेवलपमेंट्स बताया। दूसरा मैंने आपको, दूसरा डेवलपमेंट हमने इसमें देखा था कि ये जो है इसमें मेजर कंट्रीब्यूटर कौन है। पहला मेजर कंट्रीब्यूटर एक्सटर्नल ट्रेड है। आज एक्सटर्नल ट्रेड का कंट्रीब्यूशन हमारे जीडीपी में 1.2 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि बाई 2030 बेटा कितने होने वाला है, 2.1 ट्रिलियन डॉलर। दूसरा मेजर कंट्रीब्यूशन मैंने बताया कि आज जो मेजर जीडीपी को ड्राइव करने वाला है वो हमारा कंजम्पशन लेवल है, और कंजम्पशन का ओवरऑल कंट्रीब्यूशन नियर बाई 55% है।
ये कंजम्पशन क्यों है? कंजम्पशन इसलिए है कि आज हमारा जनरेशन जेड है, वर्किंग एज पॉपुलेशन है, वी डू हैव द लार्जेस्ट यूथ पॉपुलेशन इन द वर्ल्ड, और ये जो है यूथ पॉपुलेशन जो इनकम अर्न कर रहा है तो ऑटोमेटिकली वो जीडीपी को क्या करता है, ड्राइव करता है। पहला फैक्टर बताया। इसके साथ ही मैंने आपको ये भी बात बताया कि देखिए कि जो हमारा वर्किंग एज पॉपुलेशन है आज भी अप्रोक्स 60% है, एंड बाई 2050 ऑल्सो दैट विल बी इन अराउंड 60%। तो इतना हमारे पॉपुलेशन का इतना परसेंट वर्किंग एज पॉपुलेशन है, इनकम अर्नर है, तो ऑटोमेटिकली उसका कंजम्पशन बेस हाई होगा कि नहीं। और मैंने बहुत सारा एग्जाम्पल देकर, दो तीन एग्जाम्पल देकर आपको जस्टिफाई भी किया। हीरो एंटरिंग इनटू अग्रीमेंट विथ हार्ली डेविडसन, आई मीन एप्पल सेटिंग अप इट्स स्टोर इन मुंबई, दैट्स व्हाट इज जस्टिफिकेशन वेयर इन आई मीन हायर कंजम्पशन बेस, प्रीमियम कंजम्पशन ऑफ प्रीमियम कस्टमर्स और इनकम बेस इज इंक्रीजिंग। सो ऑटोमेटिकली ये सही बता रहा है कि कहीं ना कहीं कंजम्पशन का कंट्रीब्यूशन अधिक है, क्योंकि वर्किंग एज पॉपुलेशन अधिक है। वर्किंग एज पॉपुलेशन होगा तो इनकम अर्निंग अधिक होगा, और ऑटोमेटिकली इनकम अर्निंग होगा तो तुम बाहर खाना ही खाओगे ना, घर का खाना थोड़ा सा कम अच्छा लगेगा। अंडरस्टूड? सो ये है कंजम्पशन। फिर उसके बाद हम लोग कुछ स्टेट्स का लिए थे, जहां पर हमने बोला था कि कुछ स्टेट्स है जिनका पर कैपिटा इनकम लेवल हाईएस्ट है, उसमें तेलंगाना सबसे ज्यादा नंबर वन नंबर पर है, और उसके बाद है कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला एंड आंध्र प्रदेश। टीके कुछ भी करके याद कर लेना, समझ में रहा? तमिलनाडु, समझ में रहा? कर्नाटका, सॉरी तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, जल्दी याद करते। उसके बाद हमने क्या पता किया था, हम रीजनल इंबैलेंस देखे थे कि कुछ स्टेट्स है, तेलंगाना है, गुजरात है, कर्नाटका है, आंध्रा है, और दिल्ली, हरियाणा, ये हमारे जीडीपी में नियर बाई 20% कंट्रीब्यूट करते हैं, और इनको लेकर ही हम पर कैपिटा जीडीपी निकाले सो $6,000 है। वही इन कॉन्ट्रास्ट दो स्टेट्स जिनका हायर पॉपुलेशन बेस है, दैट कंसिस्ट ऑफ 25% ऑफ इंडिया पॉपुलेशन, यूपी एंड बिहार, अगर उनका हम पर कैपिटा जीडीपी देखें तो बाई 2030 दैट विल बी लेस देन 2000। सो दैट्स व्हाट इज ग्रॉस इनइक्वालिटी, ग्रॉस आई मीन रीजनल इम्बैलेंस। इस पॉइंट्स को लिखो, तो तुम लोग अपने से लिखो, हेडिंग देना पर कैपिटा इनकम, हेडिंग दे दो पर कैपिटा इनकम, बट अपने से लिखोगे फिर मैं डिक्टेट कर दूंगा ताकि तुम लोग मिला लेना, गलत तुम ही लिखे हो ना। पर कैपिटा इनकम डेटा इंपॉर्टेंट है, पर कैपिटा इनकम इंक्रीजिंग नियरली 70%, हेडिंग दो ना पहले, पर कैपिटा इनकम इंक्रीजिंग नियरली 70%, नियरली 70% टू $4,000, टू $4,000 बाई 2030। अब अपने से जो मैंने रटा तुम लोग को मरवाया ना, याद करवाया ना, उसको लिखो तुम लोग अपने से। तीन पार्ट में लिखना, पहले पार्ट में क्या लिखोगे बाई 2030 क्या होगा, समझ में आया? दूसरे पार्ट में क्या लिखोगे? अच्छा चलो मैं बोल रहा हूँ, लिखो कैसे लिखोगे यार, सर देखिए पॉइंट वाइज लिखना, पर कैपिटा इनकम टू बी, शॉर्ट में लिखो, पर कैपिटा इनकम टू बी $4,000, $4,000
by 2030, with WITH, with GDP size of $6 trillion, comma, helping India to enter middle income category. ये एक पार्ट हो गया, समझ में आ रहा? फिर एक लाइन छोड़ दो, उसके नीचे लिखो the major growth driver will be external trade how online people will get in PDF forms आपको चला जाएगा. क्यों online people? आप लोग भी आप घबराइए मत, मैं discrimination कुछ भी नहीं करता. Rajesh मिल जाएगा आपको, you will please be in touch with the concerned person, आपको मिलेगा notes. तुम लिखो, notes की tension मत करो अभी. Will external trade with value $1.2 trillion in 2023 comma, which may increase to $2.1 trillion By 2030. Next point लिखो, household consumption contributing approximately to 55% of GDP. Next line likho. Telangana, Karnataka, Tamil Nadu, Kerala, and Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka, Tamil Nadu, Kerala, Andhra Pradesh topped with highest GDP per capita GDP in descending order. ये भी लिख लो, नहीं तो तुम नीचे लिखो उसके. There is a serious
SIGN of increasing regional imbalance and regional inequality which can be seen with states like Telangana, Karnataka, Andhra, Gujarat, Delhi, Haryana, contributing to 20% of GDP and having per capita GDP of $6,000 by 2030. In contrast, states such as Bihar and UP having 25% of India's population, 25% of India's population will have per capita GDP of less than $2,000. By 2030. Dono article tumko samajh mein aaya? All of you understood? Dekho. Current affairs jo tum log idhar udhar tum log ko kahin se milta hoga. तो उसमें अच्छा से बुलेट पॉइंट में क्या होता है ना कि पॉइंट्स लिखा रहता है रट्टा मारने के लिए. तुमको भी लगता है कि बहुत अच्छा है, सब जगह याद करने के लिए एक ही जगह दिया हुआ है. डोंट गो दैट वे. सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है, आई एम नॉट इग्नोरिंग द फैक्ट दैट डेटा इज नॉट इम्पॉर्टेंट, बट सिंपली मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तुम्हारे लिए थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है. अंडरस्टूड? बिकॉज आई कैन यूटिलाइज दोज डेटा फॉर रिसर्च पर्पस. आपको रिसर्चर नहीं बनना. आपका मेन क्या होता है कि ऑल टुगेदर टू द एक्सटेंट जितना हद तक वो डेटा तुमको हेल्प कर सकता है टू क्लियर योर एग्जाम और सफाइस द रिक्वायरमेंट फॉर द एग्जाम टू दैट एक्सटेंट ओनली इट इज गुड फॉर यू. आपको क्या लगता है कि वो डेटा, देखो डेटा लिखना क्या करना होता है कि जितने जिन जो लोग डेटा वाइज जो नोट्स बनाकर और तुमको दे, देखो आज सारा इंफॉर्मेशन अवेलेबल है ऑनलाइन. क्या करेंगे कि तुम्हारी तरह बच्चे 4-5 साल से तैयारी करते हो ना, उनको बैठा दूंगा मैं और बोलूंगा ना कि सारे के कॉपी एंड पेस्ट करो. और वो बच्चों का बहुत ज्यादा अच्छा से कॉपी पेस्ट करते हैं क्योंकि उनके पास उतना टाइम रहता है. उस डेटा का तुमको कुछ फायदा नहीं है. डेटा को सिंपली मैं बोल रहा हूं कि डेटा का यूज है बट नॉट टू दैट एक्सटेंट की मगप, क्योंकि तुम्हारे भी कुछ लिमिट होती है एज ए स्टूडेंट की कितना हद तक मुझे डेटा याद करना है. मुझे ज्योग्राफी भी याद करना है, पॉलिटिकल साइंस के डेटा याद करना है, इकोनॉमिक्स में हर एक दिन कुछ ना कुछ घटता बढ़ता ही रहता है वो डेटा है. तो देयर इज अ लिमिट टू इट. एक मेरे सब्जेक्ट में सिंपली मैं तुमको बता दूं, जब तक तुम डेटा को यूटिलाइज नहीं करोगे, अप्लाई नहीं करोगे,
तुमको याद करने का कुछ फायदा नहीं है, क्योंकि तुम लोग को पता है कि प्रीलिम्स में भी जो क्वेश्चंस आते हैं लार्जली कंसेप्ट बेस्ड है, एक दो क्वेश्चन फैक्ट बेस्ड है। हाँ, पॉलिसी स्कीम्स याद कर रहे हो, मुझे उसके कुछ ये नहीं है, बट जिस तरह से जो नोट्स तुमको मार्केट में मिलते हैं, दो तरह के नोट्स होते हैं, एक रोल मॉडल मैं बोलता हूं और दूसरा रोड मॉडल मैं बोलता हूं। रोड मॉडल का मतलब क्या होता है मेरा, कि कहीं भी रास्ते में देखोगे ना कि एक विंडर होगा, वहां पर इनका नोट से उनका नोट से बेचेगा और बच्चे चार पांच भीड़ के रहेंगे, तो वहां पर जो नोट्स देखोगे नहीं, इतना सारा इकोनॉमिक्स रहेगा और बोलेगा कि इसको पढ़ लो तुम आईएएस बन जाओगे, तो सबसे पहले बेचने वाला क्या किया है, वही बन जाए आईएएस, और जिसने लिखा है वो क्यों नहीं बन जाए। तो थोड़ा सा अप्लाई कॉमन सेंस, तुम लोग जो जनरेशन जेड हो ना, बहुत ज्यादा जल्दी इन्फ्लुएंस होते हो। मैं थोड़ा सा तीखा बोलता हूँ तो मैं तुमको मानता हूँ कि तुम मुझे पसंद नहीं करोगे, बट देन जो तुमको, यू आर वेरी गुड, यू आर लुकिंग वेरी नाइस सर, यू आर ऑल्सो लुकिंग वेरी नाइस, समझ में आ रहा। तो वो लोग आजकल के मार्केटिंग गिमिक में ज्यादा पसंद आते हैं, बच्चों इनोसेंट हो। इकोनॉमिक्स में मेरे सब्जेक्ट में मैंने पहले ही तुमको बता दिया है कि जितना बोल रहा हूं तुम उतना प्लीज पढ़ो, उतना ही पढ़ लो, तुम दौड़ने लगोगे। सो आई कॉशन यू टू टेक एनीथिंग फ्रॉम एनीवेयर। ये सब सारी जो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूं, इवन दो कुछ उसके कंटेंट आई रेफर फाइनेंशियल एक्सप्रेस, बिजनेस लाइन, इकोनॉमिक टाइम्स, पर देन उसकी ऑथेंटिसिटी और एनालिसिस ये उनका नहीं है। अंडरस्टूड? रीजनल इंबैलेंस मैं बताया ना, तो जो आर्टिकल पढ़े हैं तो वहां पर लिखा नहीं है कि रीजनल इंबैलेंस, वो सिर्फ डेटा लिखा है। बट एज ए स्टूडेंट यू नीड टू अंडरस्टैंड, और यही थोड़ा सा तुम अपने थॉट प्रोसेस को मोल्ड करोगे ना, तुम्हारे आंसर डिफरेंट दिखने लगेगा। और यही मैं चाहता हूं कि तुम्हारा आंसर जो हो, इस तरह से प्रेजेंटेशन हो, इस तरह से उसमें कंटेंट हो, कि सेम कंटेंट से तुमने, एक छोटा सा कंटेंट से तुमने एक बहुत बड़ा स्क्रिप्ट लिख दिया, छोटा सा डेटा से। ये कब होगा? जब तुम बहुत बार सोचते हो, बहुत बार सोचोगे उसके बारे में। मैंने बोला है तुम लोगों से कि देखो, द मोमेंट योर थॉट प्रोसेस इज आस्किंग यू ओनली लॉट मेनी क्वेश्चन, तभी समझना कि तुम सही रास्ते पर हो। इकोनॉमिक्स में डायरेक्टली आप जॉब कर ले रहे हो टू द एक्सटेंट, इसका मतलब तुम ठीक रास्ते पर हो, बट ये चीज जरूरत नहीं है। इकोनॉमिक्स में देयर शुड बी लॉट मेनी क्वेश्चन, जहां पर तुम खुद ही से पूछ रहे हो क्यों, कैसे, कहाँ से हो गया, इसका इम्पैक्ट क्या होगा, अपने आप क्वेश्चन करो। फिर तुम क्या करोगे कि देयर विल बी कॉन्फ्लिक्ट्स ऑल्सो, क्या सर ने तो ऐसा बताया था, यहाँ पर दिया हुआ है, सर गलत बताया क्या, तो चेक करो ना। जब इतना करोगे, एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए। आई ऑलवेज टेल यू ऑल कि फॉर यूपीएससी प्रिपरेशन रिमेंबर वन थिंग, मोर देन रीडिंग थिंक। जो तुमने पढ़ा, 10 मिनट तुमने एक पैराग्राफ पढ़ा, तो कम से कम 10 मिनट तो उस पैराग्राफ के बारे में सोचो, उस आर्टिकल के कंटेंट के बारे में सोचो, कि पिछले पैराग्राफ से क्या कोरिलेशन है। मैंने एक सिंपल सा डेटा लिया, मैंने दो आर्टिकल लिया, बट इस पर्टिकुलर आर्टिकल के डेटा से हमने कहाँ कंपेयर किया, लाइसेंसिंग वाली बात, कि एक्सटर्नल ट्रेड की वैल्यू इतना होने वाली है बाय 2030 और हम लाइसेंसिंग की बात कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्टरी है। आपको भी ऐसे ही सोचना। तुम जैसे आज लिखते हो, मैं बार बार बोल रहा हूं कि तुम लोग थोड़ा सा मेरे पैटर्न पर जाओ। ऐसा नहीं है कि मैं बहुत ज्यादा तुमसे ज्यादा एक्सपेक्ट करता हूं, बट थोड़ा सा भी कहीं आ गया ना, तो ऑटोमेटिकली वही हीट कर हो जाएगा तुम्हारा। देयर आर स्टूडेंट्स हु आर कमिंग फॉर द मेंस, ट्रस्ट मी, वो मेरे स्टूडेंट नहीं थे कभी, उनको GS3 में 57 आया, फिर मैंने कुछ बताया तो लास्ट टाइम दे गॉट 87 88। इस बार जब उनका आंसर्स मैं चेक कर रहा हूं,
So automatically, I'm 100% sure that will be crossing more than 120 in my paper. जनरल दुनिया जिस तरह से बताती है इकोनॉमिक से समझो तुम एज ए सब्जेक्ट कुछ भी नहीं चल जाएगा. थर्ड आर्टिकल हम लोग देखते हैं एंड देन विल वाइंड इट अप फॉर द डे. ये तुम्हारे लिए मोटिवेशन होगा कि अब जाना है. दूसरी बात, एक और बात तुम लोग ध्यान देना जो पहले से पढ़ रहे हो. एक ही चीजों में मान लो कि तुम कुछ पढ़ रहे हो और ऐसा डेटा दिया होगा, क्वेश्चन पूछा गया था, ज्यादा दिमाग मत उसमें दौड़ाओ. वो फिर दोबारा क्वेश्चन सेम रिपीट नहीं होगा. याद रखना 90% ऑफ द टाइम शुड नॉट बी वेस्टेड इन 10% ऑफ द थिंग्स जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है. उसमें बहुत ज्यादा टाइम मत इन्वेस्ट करो. देयर आर अदर सब्जेक्ट्स आल्सो. अंडरस्टूड? तो अगर मान लो कि 5% भी उसका समझ में आ जाता है जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी हाई है, लीव इट, सेट असाइड. यू नीड टू हैव सर्टेन स्ट्रेटजी. तुम समझो कि तुमको यहाँ पर एक ही सब्जेक्ट नहीं है, डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं और तुमको इसमें स्कॉलर नहीं बनना है. इतना पढ़ लेना है कि उस लाइन को, डिमार्केशन पॉइंट को क्या करो कि उसे क्रॉस कर जाओ. दैट्स व्हाट. और रही बात इकोनॉमिक्स की बात, तो मैं बहुत चैलेंज के साथ बोलता हूं कि यूपीएससी हो भी गया तो कोई गारंटी नहीं है कि तुमको इकोनॉमिक्स पता है. क्यों? क्योंकि लोग आते हैं उसके बाद भी डिस्कस करते हैं. मेरे ही दही है ना, मुझे पता है कि वो कितना मीठा होगा वो और कितने टाइम. चलो, तो जो एक आर्टिकल जो मैंने आपको बताया था पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी का, एक दिन मैं बताया था ना कि इकोनॉमिक वो मेरा एनालिसिस था बहुत पहले का, और फिर वही आर्टिकल वॉज ड्रॉप्ड एज द मेन आर्टिकल ऑफ इकोनॉमिक टाइम्स. वो आर्टिकल को हम थोड़ा सा कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करते हैं कि क्या है वो आर्टिकल. क्यों? क्योंकि पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी जो सब्जेक्ट है ना, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेगा तुम्हारे लिए. अंडरस्टूड? देखो, अगर पॉवर्टी रिलेटेड मेजरमेंट हैं जो भी हमारे इंडिकेटर्स हैं, ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम इंडिपेंडेंस के बाद बहुत सारी कमेटी गवर्नमेंट ने सेटअप किया था. आई मीन लकड़वाला कमेटी से लेकर, तेंदुलकर कमेटी से लेकर रंगराजन कमेटी तक. बट जैसे ही ये गवर्नमेंट आई, लास्ट जो कमेटी फॉर्म हुई थी इन ऑर्डर टू मेजर पॉवर्टी वो रंगराजन कमेटी थी. और ये सब सारी जो कमेटी है, इन्होंने जो पॉवर्टी मेजर किया था ऑन द बेसिस ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. उसके बाद इस गवर्नमेंट ने कोई इस तरह की कमेटी सेटअप नहीं किया था इन ऑर्डर टू मेजर द लेवल ऑफ पॉवर्टी. Having said, नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई जो कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स को मेजर करता है. इकोनॉमिक सर्वे में भी था ये. मैंने जो लास्ट ईयर के बच्चे उनको डिस्कस भी किया था, उनको याद नहीं होगा. तो ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो था, इसको यूएनडीपी प्रिपेयर करता है और नीति आयोग ने इसको अडॉप्ट किया. और इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में उसी पैरामीटर्स पर, जो पैरामीटर्स एमडीपी यूएनडीपी लेता है, उसी पैरामीटर्स को इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में उसने लिया और लेवल ऑफ पॉवर्टी मेजर किया. तो उस पॉवर्टी के बेसिस पर जो कंक्लूजन था कि 2015-16 और 2019-21, 15-16 से लेकर 2019-21 के बीच में 135 मिलियन पॉपुलेशन हैव कम आउट ऑफ पॉवर्टी.
135 मिलियन पॉपुलेशन गरीबी रेखा से बाहर आ चुके हैं। बट देन ठीक है, दैट इज गुड थिंग। ये हम डिस्कस भी करेंगे कि आखिर गवर्नमेंट ने क्या क्या एफर्ट्स लिया किसी कंट्री के कॉन्टेक्स्ट में, और लार्जली तुम लोगों को जो प्रॉब्लम्स है, जो बेस लेकर मेजर किया गया है, मैं उसको जो कैलकुलेशंस की गई है मैं तुमको वो नहीं बताऊंगा, कंसिडरिंग कि वो तुम्हारे स्कोप में नहीं है। सिंपली उसके आउटकम मैं बता दूंगा कि कहाँ पर एक गैप है, ये मैं बता दूंगा। बट देन आई नॉट बी डिस्कसिंग विद द मेथड्स एंड मेथोडोलॉजी, आई मीन जो टेक्निकल कैलकुलेशंस है। अब दूसरी क्या है, एक थिंक टैंक है जिसका नाम प्राइस है, इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है रिसर्च में। आई मीन देर आर डिफरेंट थिंक टैंक्स, जहां पर कुछ थिंक टैंक्स है जिसे मैं एसोसिएट हूँ, जैसे वेलॉक्स कंसल्टेंट है, अल्ट्राज एडवाइजर्स है, आई मीन ऑल टुगेदर मतलब देर डिफरेंट रिसर्च इंस्टीट्यूशन जहां पर द विच कम्स आउट विथ आई मीन रिसर्च डेटाबेस कि भाई हाउ थिंग्स आर टेकिंग प्लेस। तो एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है प्राइस, जिसका एक रिपोर्ट आया था और अभी हम लोग ने डिस्कस किया था। उस रिपोर्ट का ये कहना है जो कंट्री का मिडिल क्लास पॉपुलेशन है दैट विल इंक्रीज फ्रॉम 432 मिलियन टू 715 मिलियन by 2030-31. Forget the first part. Second part याद रखने की जरूरत है कि again generation Z, working age population, और ये भी डेटा को तुम लोग उसके साथ भी correlate कर सकते हो, समझ में आ रहा। और मैं इसके different cohort बताने की कोशिश कर रहा हूं जहां पर तुमको खुद ही पता चलेगा कि inequality कैसे होती है, क्या होती है। फिर उसके बाद तुमको ज्यादा कोई भी आर्टिकल पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, एक माइंडसेट, एक कंसेप्ट डायमेंशंस आई मीन डेवलप होगा तुम्हारे। फिर से मैं बता रहा हूं कि 2030-31 तक हमारे कंट्री में जो मिडिल क्लास है वो इंक्रीज होकर दैट पॉपुलेशन विल बी 715 मिलियन पॉपुलेशन। कितना? 715 मिलियन पॉपुलेशन किसका होगा? मिडिल क्लास का। फर्दर ये प्रोजेक्ट क्या बोलता है, ये रिपोर्ट क्या बोलता है कि बाय 2047 सौ साल आजादी के जो मिडिल क्लास होगा वो 1 बिलियन होगा। बताइए 1.4 बिलियन की हमारी पॉपुलेशन है नियर बाय, है कि नहीं है? अब सोचो, आज ध्यान से सुनो तुम्हें, अगर गवर्नमेंट की फूड सिक्योरिटी एक्ट देखोगे जिसमें फ्री फूड ग्रेन्स नहीं मिलता है गरीबों को पीडीएस के थ्रू, समझ में रहा, तो उसमें जो टारगेट पॉपुलेशन जो ये एक्ट टारगेट करती है पॉपुलेशन को, वो नियर बाय 67% ऑफ द इंडियन पॉपुलेशन इज बेनिफिशियरी। आज के डेट में मैं बोल रहा हूँ, फूड सिक्योरिटी में पीडीएस के थ्रू फूड ग्रेन्स मिलता है कि नहीं, तुम लोग लेते हो कि नहीं? लेना चाहिए ना, बस एक ब्लैक मार्केटिंग होता है। तुम लोग मिडिल क्लास में ही ना, लोअर मिडिल क्लास में? लेना चाहिए, अदरवाइज वो क्या करते हैं पीडीएस वाले, मार्केट में बेचते हैं उसको। और तुम लोग इतना, तुम लोग, हाँ तुम लोग नहीं लोगे, तुमको लाइन में खड़ा हो इस तरह के राइस वेट के लिए तुम खड़े रहोगे? तुम्हारा सोशल स्टेटस नहीं खराब होगा? बचपन से ही बहुत बड़ा अचीवमेंट लेकर पैदा लिए थे तुमने। हाँ बट आई विल टेल यू, नहीं लेते हैं ना तो क्या करता है कि पीडीएस जो है ऑनर क्या करता है कि उसको ब्लैक मार्केट में बेच देता है। अब मैं क्या बोल रहा हूं कि फूड सिक्योरिटी एक्ट में इकोनॉमिक असिस्टेंस के फॉर्म में आपको फ्री फूड ग्रेन्स या सब्सिडाइज लेवल पर फूड ग्रेन्स मिल रहा है, और वहां पर पॉपुलेशन टारगेट कितना है आज के डेट में? नियर बाय 67%। आप बताइए मिडिल क्लास जो बाय 2047 होने वाला है,
वो है 1 बिलियन। तो आप बताइए किस तरह की डिफरेंट सब्सिडाइज्ड स्कीम्स हैं। तो कहीं ना कहीं बाई 2047 में इन लोगों को कोई इकोनॉमिक असिस्टेंस देने की जरूरत ही नहीं पड़ना चाहिए। तो आप सोचो कि इन दी नेक्स्ट 20-25 years वेयर इंडिया विल बी हेडिंग। इंडिया विल बी हेडिंग टुवर्ड्स अ फेज वेयर इन मिडिल इनकम जो पॉपुलेशन है वो क्या है, बहुत सबसे ज्यादा होने वाला है। बट एक यहां पर एक थॉट प्रोसेस है कि ये जो मिडिल इनकम पॉपुलेशन होगा ना, इसका जो रेंज होगा इनकम का वो बहुत होमोजीनस नहीं होगा। मतलब ये सारे मिडिल इनकम पॉपुलेशन है ना, तो कुछ मिडिल इनकम जो लोअर मिडिल इनकम है वो क्या होगा, 5 लाख से शुरू होगा और 25-30 लाख रुपए तक के जो इनकम अर्नर होंगे ऑल ऑफ देम विल बी क्लब्ड अंडर मिडिल इनकम। आप बताइए कि एक तो लेवल ऑफ इनइक्वालिटी कहां दिख रही है कि मिडिल इनकम का जो बेस है इतना डाइवर्जेंट है 5 लाख से लेकर 25-30 लाख तक, दैट इटसेल्फ इज ए साइन ऑफ इनइक्वालिटी और नॉट। आप मान लीजिए कि इन लोगों का 5 लाख इनकम है और तुम लोग का 30 लाख है, 25 लाख है, खुश हो रहे हैं। तो आप बताइए, और तुम लोग भी मान लो कुछ क्यों दुखी हो। तो अब मैं क्या बोल रहा हूं कि दैट्स व्हाट इज ए साइन ऑफ, दैट इटसेल्फ इज ए साइन ऑफ इनइक्वालिटी और नॉट। ये इतना हेट्रोजीनियस ग्रुप है, होमोजीनियस ग्रुप नहीं है। तो पहला, सबसे पहला मैंने आपको क्या बताया कि 2015-16 से लेकर 1921 के बीच में गोइंग बाय द नीति आयोग रिपोर्ट 135 मिलियन पॉपुलेशन हैज कम आउट ऑफ पॉवर्टी, दैट्स व्हाट इज अ गुड साइन। बट एट द सेम टाइम दूसरी थिंक टैंक एक है प्राइस, जिसका एक रिपोर्ट क्या कहता है कि बाय 2030 जो मिडिल क्लास पॉपुलेशन होगा दैट विल बी 715 मिलियन, और बाय 2047 दिस मिडिल क्लास पॉपुलेशन विल रीच अप टू 1 बिलियन। फिर तुम लोग याद करना कि ये जो 1 बिलियन मिडिल क्लास पॉपुलेशन होगा ये हेट्रोजीनियस ग्रुप है, और इस मिडिल इनकम पॉपुलेशन में जो इनकम लेवल रेंज होगा फ्रॉम 5 लाख टू 25 to 30 लाख, अंडरस्टूड। तो ये जो रेंज है इतना बड़ा रेंज है, दैट इटसेल्फ शोज देयर इज अ लार्जर इनइक्वालिटी अमंगस्ट दिस कोहोर्ट एंड दैट कोहोर्ट आर नॉट। कोहोर्ट का मतलब एक ग्रुप, समझ में आ रहा, कोहोर्ट का मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर लेवल, एक पर्टिकुलर ग्रुप। तो बताइए इस ग्रुप का जो इनकम लेवल है और उस ग्रुप का, देयर इज अ लार्जर इनइक्वालिटी और नॉट, पहला। अब देखो ये मैं तुमको इन एडिशन बता रहा हूं, कभी भी क्वेश्चन जो क्रिटिकल एनालाइज क्रिटिकल एग्जामिन रहता है ना, तो अगर मैं चाहता ना तो एक पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर डेटा में इनइक्वालिटी नहीं शो करता। मैं इस सिंपली डेटा को क्या बोलता कि हमारा मिडिल इनकम पॉपुलेशन क्या हो जाएगा, आई मीन बाय 1 बिलियन पॉपुलेशन हो जाएगा। तो सिंपली मैं ये भी बोलता ना कि दैट्स व्हाट इज साइन वेयर इन जो लोअर बेस है, लोअर इनकम क्लास है, दैट हैज मूव्ड अप, और इसका मतलब भी बोलता कि इनकम इनइक्वालिटी हैज बीन रिड्यूस्ड। ये लोग गरीब थे, लोअर इनकम क्लास, अब इसमें इतने लोग मिडिल क्लास में चले गए, इसका मतलब इनका इनकम लेवल बढ़ा कि नहीं, और वो भी पॉपुलेशन कितना हो गया, 1.6 बाय 2047 ये पॉपुलेशन जो ग्रोथ है अब धीरे धीरे क्या होगा, कम होगा, बिकॉज योर तुम लोग में से कितनी शादी करोगे नहीं करोगे दैट इज ए डाउटफुल। तो ये पॉपुलेशन ग्रोथ ये नहीं होने वाला है, समझ में आ रहा। तो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत ज्यादा होता है तो पॉपुलेशन ग्रोथ क्या होता है, अब कम होने लगता है। तो ऑटोमेटिकली बताइए कि आज हम 1.4 बिलियन बोल रहे हैं, 2047 में इट कैन बी 1.6 1.7 मैं मानकर चल रहा हूं। बताइए अगर उतना भी हम लेते हैं और बाय 2047 1 बिलियन पॉपुलेशन आपका मिडिल इनकम लेवल है, मिडिल क्लास है, तो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं द गैप बिटवीन, हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि आई मीन मिडिल इनकम लार्जर पॉपुलेशन है
तो इसका मतलब ही हुआ कि इनइक्वालिटी लेवल हैज गॉन डाउन। बट इसी चीज को मैं उल्टा तरीके से पेश कर रहा हूं, तो कि इस मिडिल इनकम क्लास जो है ये क्या है, बहुत डाइवर्स रेंज से बिलोंग करता है, और उस डाइवर्स रेंज में क्या होता है कि जो मिडिल इनकम कैटेगरी है वो 5 लाख से 30 लाख तक है। तो मिडिल इनकम कैटेगरी में ही क्या है, लार्जर इनइक्वालिटी है कि नहीं? तो दैट्स हाउ आप डेटा का यूज करेंगे। उसी डेटा से मुझे तुमको हीरो बनाना है, उसी डेटा से तुमको जीरो भी बनाना। अंडरस्टूड? इकोनॉमिक सर्वे में कोई भी गवर्नमेंट रहता है ना, डेटा को चेंज नहीं करते हैं, ओवरऑल एनालिसिस चेंज कर देते हैं। और जब तुम खूब पढ़ोगे ना तो ऑटोमेटिकली तुमको नजर आने लगेगा कि अरे यहाँ पर तो लोगों ने बहुत बड़ी गलती की है। जैसे मान लो तुमको 60% मार्क्स आया और उसको 90% आया, तो मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि तुमने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो मैं उसका डेटा ही नहीं लूंगा। मैं बोलूंगा कि यू हैव गॉट द फर्स्ट क्लास, खुश, तुम भी खुश, मैं भी खुश, लोग भी खुश। अब मुझे दिखाना है कि तुमने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, तो मैं बोलूंगा कि देखो उसने 90% लिया है, तुमको 60% मिला। फिर मैं देखूंगा कि मीडियन जो मार्क्स है वो 65 है और आपको 60 आया, यू आर लेस देन द मीडियन। तो क्या मैं चाह रहा हूँ, मेरा मोटिव है कि तुमको नीचा दिखाना। अगर मैं बहुत तुमको उसी डेटा से अच्छा दिखाना चाहता हूँ, मैं बोलूंगा कि सी हैज वर्क वेरी हार्ड पहले, और मैं दिखूंगा कि पहला का डेटा क्या है, तो 55%, तो मैं और बोलूंगा अच्छी से पहले 55% था, अब 65% 60%, सी मस्ट हैव वर्क हार्ड, सेम डेटा। दैट्स व्हाट कोई भी गवर्नमेंट हो, कांग्रेस की सरकार हो या भाजपा की सरकार, सब यही करते हैं। इसीलिए तुम लोग बहुत इमोशंस डेवलप मत करना उनके केस में, जेल जाओगे, वो लोग कुछ कहीं नहीं जाएंगे। हाँ, ज्यादा इमोशनल हुए तो, नहीं तो फोर्स रेजिग्नेशन देकर कहीं जाकर कंपनी में काम करोगे, अपने मेरी तरह मास्टर बनोगे। नाउ कमिंग बैक, एक डेटा हुआ। सेकंड, इसी रिपोर्ट में क्या बोला गया है कि जो ये मिडिल क्लास हाउसहोल्ड्स है, ऑल ऑफ यू ध्यान से सुनो, ये जो मिडिल क्लास है इसका जो स्पेंडिंग है 8 times है एज कंपेयर टू द लोअर क्लास। इनका रेंज मैंने कितना बोला, 5 लाख से 30 लाख। इसका मतलब जिनका इनकम लेवल 5 लाख से कम होगा वो लोअर इनकम क्लास होगा कि नहीं? तो इस रिपोर्ट में ये बोला गया है कि ये जो मिडिल क्लास है दैट स्पेंड्स 8 times मोर देन द लोअर क्लास, और जो एफ्लुएंट क्लास है मतलब 30 लाख से ऊपर वाले कैटेगरी, इमेजिन करो तुम लोग, तो उनका जो स्पेंडिंग है ना मेरे से 25 times अधिक है। अब बताइए, मैं पिरामिडिकल स्ट्रक्चर भी तुमको बताऊंगा, ये पिरामिडिकल स्ट्रक्चर में मेरे जैसे लोग ही यहां पर सबसे ज्यादा है जिनका इनकम 5 लाख से क्या है, कम है, और मेरी स्पेंडिंग क्या है, 8 times मिडिल क्लास से कम है और 25 times इनसे कम। अब बताइए, दिस सेट ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इटसेल्फ इज ए साइन ऑफ ग्रॉस इनकम इनइक्वालिटी इन द इकोनॉमी। तो ठीक है, पॉवर्टी कम हुई है, समझ में आ रहा, 135 मिलियन पॉपुलेशन हैव कम आउट ऑफ पॉवर्टी, दैट इज अ गुड साइन। गवर्नमेंट के जो एफर्ट्स से काम आए हैं, दैट वी शुड नॉट चैलेंज, वी शुड नॉट क्वेश्चन आल्सो, बट एट द सेम टाइम मैं बार-बार बोलता हूं, इन एन इकोनॉमी अगर इस तरह के डाइवर्ज इनकम बेस क्रिएट होगा, तो मैंने क्या बोला है, ए पर्टिकुलर सोसाइटी और अ फैमिली और इकोनॉमी कैन नेवर बी प्रॉस्परस। प्रॉस्पेरिटी के लिए याद रखिएगा, मैं शायद पहले क्लास में भी आपको बताया कि अंबानी अदानी ऑफ इंडिया नीड टू अंडरस्टैंड कि देयर मल्टीप्लीकेशन ऑफ देयर वेल्थ ओनली डिपेंड्स अपॉन कि जब ये जो कंज्यूमर्स हैं इनका भी इनकम क्या हो, बढ़े, तभी वो कंज्यूम करें।
So if they think ki by exploiting this lower base, they can become reach sustainability, sustaining, I mean, that can never be happen. So if they want to sustain as the richest, wealthiest, so automatically they need to look at these pyramids, base of the pyramids. So the aspect which I'm trying to tell you, the dimension which I'm asking you to develop, to think over is that garibi kam hui hai, good point. Report kehta hai ki 1 billion middle class population hoga, that is also a good thing. But usi report ka ek part agar kehta hai ki us middle class mein itni heterogeneity hogi, wherein income level will range from 5 lakh to 30 lakh, that itself is a sign of gross inequality. Dusra report kehta hai ki jo lower income level hoga, uska jo consumption expenditure hoga, that will be 8 times less than middle class and 25 times less than the affluent class. That itself is a sign of gross inequality. Kyun? Kyunki sabse jyada larger population kahan par hai? Lower income base. अगर आप एलपीजी कनेक्शंस देखेंगे अंडर उज्ज्वला योजना, जनधन अकाउंट्स देखेंगे, हाउसहोल्ड्स विद टॉयलेट्स देखेंगे, वाटर कनेक्शंस देखेंगे, तो ऑटोमेटिकली देयर इज अ लार्जर इंक्रीज, नो डाउट अबाउट इट. देयर इज अ लार्जर इंक्रीज. गवर्नमेंट का ही डेटा नहीं, वी कैन एक्सपीरियंस एट द ग्राउंड लेवल ऑल्सो. बट ये सब सही बात है, पॉजिटिव स्टेप है, बट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किसी भी कंट्री में, किसी भी इकोनॉमी में, जरूरी ये भी नहीं होता कि मैं तुमको गरीबी रेखा से बाहर निकाल दूं. ये आसान है गरीबी रेखा से बाहर निकालना. क्यों? क्योंकि मैंने क्या किया, स्टिमुलस दिया तुम्हें, असिस्टेंस दिया, कैश तुम्हारे पॉकेट में मैंने डाले. प्रधानमंत्री किसान योजना के फॉर्म में 6,000 रुपए दिए, स्टेट गवर्नमेंट अपना देती है. कर्नाटका में इलेक्शन हुए, अगले साल 2 साल में इतने इलेक्शन होने वाले हैं, इतने फ्रीबीज बांटे जाएंगे. तो ये आसान है, इसको सस्टेन करना बहुत मुश्किल है. मैं आपको हमेशा बताता हूं कि देखिए कि अगर बिलो पॉवर्टी लाइन से मुझे आपको बाहर निकालना है, तो मैं बहुत सारे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ स्कीम्स है मेरे पास, जहां पर विच कैन हेल्प यू इन ब्रिंगिंग यू आउट ऑफ पॉवर्टी. गवर्नमेंट कितना काम का, आपके बच्चों को मिड डे मील स्कीम, आपके लिए मनरेगा, समझ में आ रहा, नेशनल फूड सिक्योरिटी हमारे लिए, कोविड के टाइम्स में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, डिजीज के लिए प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत, उज्ज्वला योजना, एलपीजी कनेक्शंस के लिए, ईच एंड एवरीथिंग जितना हो सकता है गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग इन ऑर्डर टू लिफ्ट पीपल आउट ऑफ पॉवर्टी. बात ये नहीं है, उसके बाद सस्टेन कैसे करोगे? अभी तक तो तुमने मछली देते आए थे ना, तो मुझे मैं खाते रहा था, पकड़ना तो तुमने सिखाया ही नहीं. तो बाहर तो निकले हम पॉवर्टी से, बट देन यहां पर गवर्नमेंट का स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है. तो ये जो बाहर निकालने का जो वे आउट है, जो पॉलिसी स्कीम्स लेकर आती है गवर्नमेंट, याद रखिए कि मोस्ट ऑफ द टाइम जो गवर्नमेंट का अप्रोच होता है वो ये होता है कि इनके पास खाना नहीं है तो खाना दे दो. सोशल सेक्टर में खर्च करके, कैपेबिलिटी डेवलप करके आपको गरीबी से बाहर निकालना, कोई गवर्नमेंट इतना इंपॉर्टेंट स्टेप नहीं लेती.
क्यों नहीं लेती है? क्योंकि आप एक पॉलिटिकल बेस भी होते हो उस गरीब के लिए, आप उसके इंपॉर्टेंट वोट बैंक भी हो, तो आपको दिखाना चाहती है कि सी हाउ आई टेक केयर ऑफ यू। आपको भी लगता है कि मुझे फ्री में ही तो सब कुछ मिल रहा है, बट आपको ये नहीं पता है कि ये जो फ्री में मिल रहा है वो रियल में आपके लिए फ्री लगता हो बट इकोनॉमी के लिए फ्री नहीं होता, और आपके लिए भी ये सस्टेनिंग नहीं है। कल जब आप गरीबी से बाहर निकलेंगे और यू विल नॉट बी नो लॉन्गर बेनिफिशियरी ऑफ दैट, तब आपको पता चलेगा कि अभी तक सामने मछली परोसा जाता था, कभी कोई किसी ने मछली पकड़ना सिखा दिया होता तो दैट वुड हैव बीन बेटर। आई एम टॉकिंग अबाउट क्या कैपेबिलिटेरियनिज्म, मैं क्या बात कर रहा हूं, कैपेबिलिटेरियनिज्म, कैपेबिलिटी डेवलप्ड। तो ये जो है पॉवर्टी, 135 मिलियन पॉपुलेशन जो हम बात कर रहे हैं हैज कम आउट ऑफ पॉवर्टी, ठीक है, दैट इज गुड साइन, बट देन मैंने बोला कि एट द सेम टाइम द लेवल ऑफ पॉवर्टी हैज बीन रिड्यूस्ड बट इट हैज क्रिएटेड सम अदर सेट ऑफ प्रॉब्लम, इट हैज लार्जर इंक्रीज द लेवल ऑफ इनइक्वालिटी। सो इन ऑर्डर टू रिड्यूस द इनइक्वालिटी, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट दैट हाउ वी आर लिफ्टिंग पीपल फ्रॉम पॉवर्टी, इट्स ऑल्सो इक्वली इंपॉर्टेंट दैट वी आर मेकिंग देम कैपेबल कि जब वो बाहर आए तो दे कैन अर्न, दे आर कैपेबल ऑफ अर्न, दे आर कैपेबल ऑफ मीटिंग देयर बेसिक एमिनिटीज बाई कंट्रीब्यूटिंग इन प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विस। और इसके लिए क्या करना होगा कि हमें उनकी स्किल डेवलपमेंट, एजुकेशन, ट्रेनिंग, हेल्थ, इन सब पर खर्च करना पड़ेगा सो दैट दे कैन स्टार्ट सस्टेनिंग, आई मीन आफ्टर मूविंग आउट ऑफ पॉवर्टी। इज इट फाइन ऑल ऑफ यू? समराइज कर ले, पहला दिमाग में क्या याद रहेगा कि गोइंग बाई नीति आयोग रिपोर्ट, जहां पर उसने मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो यूएनडीपी मेजर करती है, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में मेजर किया, और उससे पता चला कि बाई 2015-16 टू 1921 इस ईयर के बीच में जो 135 मिलियन पॉपुलेशन वर लिफ्टेड आउट ऑफ पॉवर्टी। नो डाउट एज ए कंट्री जहां पर सिंस इंडिपेंडेंस वी आर स्ट्रगलिंग विद लेवल ऑफ पॉवर्टी, दैट्स व्हाट इज ए गुड साइन। बट दूसरी रिपोर्ट प्राइस, एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है, उसकी रिपोर्ट को मैंने बोला तो आपको बताया कि उस रिपोर्ट में ऐसा बोला गया है कि बाई 2030 जो मिडिल क्लास पॉपुलेशन होगा वो 715 मिलियन होगा, एंड बाई 2030 आई मीन इट विल बी टचिंग अप्रोक्सीमेटली ऑफ अप्रोक्सीमेटली 1 बिलियन पॉपुलेशन। बट इन सबसे बड़ी इस रिपोर्ट की सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो मिडिल क्लास है, नो डाउट दैट इज ए गुड साइन वेयर इन पीपल हैव मूव्ड एट हायर इन दी हायरार्की ऑफ द पिरामिड, बट सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो मिडिल क्लास पॉपुलेशन है, आई मीन दैट इज नॉट होमोजीनियस, दैट इज हेट्रोजीनियस, वेयर इन इनकम लेवल रेंजेज फ्रॉम 5 लैक्स टू 30 लैक्स। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि दैट्स व्हाट शोज ए ग्रॉस इनइक्वालिटी इन द इकोनॉमी, दैट इटसेल्फ इज शोइंग ग्रॉस इनइक्वालिटी। दूसरा इनइक्वालिटी का मैंने जस्टिफिकेशन दिया कि जो लोअर इनकम क्लास है, अगर हम उसका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर देखें सो दैट इज 8 टाइम्स लेस देन द मिडिल क्लास एंड 25 टाइम्स लेस देन द एफ्लुएंट क्लास, जो अपर इनकम क्लास है जिसका इनकम लेवल कितना है, मोर देन 30 लैक्स। दूसरा मैंने आपको इसके कॉन्टेक्स्ट में आपको बताया कि देखिए कि ये जो इनकम, ये जो इनइक्वालिटी है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात होता है कि इट्स नॉट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके लोग गरीबी रेखा से बाहर निकले, सस्टेनिंग तभी होता है जब वो अगर गरीबी रेखा से बाहर निकले सो दे डू हैव मीन्स ऑफ लिवलीहुड बाई कंट्रीब्यूटिंग इन प्रोडक्शन, कंट्रीब्यूटिंग टू द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेस। तो मैंने आपको बताया कि देखो गरीबी से निकालना, आई मीन ठीक है, गवर्नमेंट हैज टेकन सर्टेन एफर्ट्स, पीपल हैव कम आउट ऑफ पॉवर्टी, दैट इज नो डाउट ए गुड साइन, बट इक्वली इम्पॉर्टेंट फॉर एन इकोनॉमी इज दैट हाउ वी कैन इंश्योर दैट दे कैन बिकम कैपेबल इनफ टू अर्निंग देयर ब्रेड। सो
इकोनॉमी में उनका पार्टिसिपेशन कैसे बढ़ेगा? हम कब तक उनको ऐसी मछली परोसते रहेंगे? समझ में आ रहा? कहीं ना कहीं हमें इंटरवीन करके हमें उन्हें मछली पकड़ना सिखाना पड़ेगा, हमें कैपेबल करना पड़ेगा, सो दैट कि अगर वो कैपेबल हो जाएंगे सो दे कैन अर्न, दे कैन कंट्रीब्यूट टू द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, एंड दैट्स व्हाट इज अ पॉइंट वेयर इन द लेवल ऑफ इनइक्वालिटी कैन बी रिड्यूस. सो एज एन इकोनॉमी वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट कि इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर एन इकोनॉमी टू रिड्यूस द लेवल ऑफ पॉवर्टी, एज ए सी इट्स इक्वली इम्पॉर्टेंट दैट कि रिड्यूसिंग पॉवर्टी शुड ऑल्सो रिड्यूस द लेवल ऑफ इन इक्वालिटी विच इज नॉट हैपनिंग इन इंडिया. इंडियन केस मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, इंडिया का जो ग्रोथ स्टोरी है वो बिल्कुल वन वे हो गया है, जहां पर देयर आर लार्जर स्टेट जो कि दे आर विलिंग टू फ्लाई, और वहां पर एक और सेक्शन ऐसा है जो कि 1 घंटे 2 घंटे वेट करता है कि उसके शहर से उसके गांव से कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट मिले तो अपने बच्चे को या फैमिली मेंबर को किसी नियर बाई हॉस्पिटल में लेकर उसकी इलाज करवा सके. सो ये जो ग्राउंड रियलिटी है दैट इज सेल्फ इज जस्टिफाइड बाई द फैक्ट, जस्टिफाइड बाई द डेटा जो मैंने आपको बताया. इज इट फाइन? ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड? तो पहला हमने क्या बोला, लाइसेंसिंग इम्पोर्ट्स कितना सही है कितना गलत है. दूसरा मैंने क्या बोला आपको, पर कैपिटा इनकम समझ में आ रहा, इंक्रीजिंग बाई 2030 कितना होगा, $4,000. और तीसरा हमने क्या बोला, पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी. इसका डेटा मैंने नहीं लिखवा, दैट्स व्हाट विल बी गेटिंग अंडर दैट बुकलेट, उसमें मिल जाएगा. सो आज इतना ही, सेवा करने का मौका दीजिए. थैंक यू सो मच.